ان الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. محترم ناظرین اور معزز سامعین، دفاع صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے حوالے سے اپنے ہفتہ وار لیکچر کے ساتھ میں حافظ ابو یحییٰ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں. ہمارا ایک سلسلہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفاع کے حوالے سے، دفاع معاویہ سیریز، وہ جاری تھی. اس کی تین قسطیں پہلے ریلیز ہو چکی ہیں. آج چوتھا حصہ یعنی چوتھی قسط دفاع معاویہ سیریز کی، وہ لے کر آپ کے سامنے میں حاضر ہوں. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر روافض نے بہت سارے گھٹیا الزامات عائد کیے، سطحی اعتراضات کیے، نصوص کو تروڑ مروڑ کر پیش کرنے کی کوشش کی. اور یہ معاملہ صرف سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ خاص نہیں تھا. روافض نے تو سیدنا ابو بکر و عمر اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور دیگر جلیل القدر صحابہ کرام کی بھی کردار کشی کرنے کی کوشش کی، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے ہر دور میں علماء امت نے، جو حقیقی علماء ہیں، علماء اہل سنت نے، ان کو منہ توڑ جواب دیا. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بھی روافض نے بہت سارے اعتراضات کیے، اور کچھ نیم روافض جو سیدنا ابو بکر و عمر اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے حوالے سے تو اتنی کھل کے بات نہیں کرتے، باتیں وہ کرتے ہیں اور ہم ان کو پوائنٹ آؤٹ بھی کریں گے انشاءاللہ. مرزا محمد علی انجینئر صاحب بھی ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان کی شان میں بھی توہین کر چکے ہیں. وہ بھی انشاءاللہ ہم کسی موقع پر آپ کے سامنے پیش کریں گے. ایسا نہیں ہے کہ وہ سیدنا ابو بکر و عمر کی بہت زیادہ تعظیم کرتے ہوں. نام لینا، صرف یہ کہہ دینا زبانی طور پر کہ ہم ادب اور احترام کرتے ہیں، اس سے ادب و احترام ثابت نہیں ہوتا. کسی کا وہ مقام اور کسی کی وہ شان جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اجماع امت نے انہیں دی ہو، اس کا انکار کر دینا یا اس پر سوال اٹھانا یا اس کے خلاف بات کرنا، یہ توہین ہی ہے. توہین کا معنی گالی گلوچ تھوڑا ہوتا ہے کہ کوئی گالی گلوچ کرے، کوئی انہیں کافر، منافق اور فاسق کہے، تبھی توہین ہو. ایک مقام جو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے امت میں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ مقام، سب سے زیادہ عزت، سب سے زیادہ احترام، سب سے زیادہ شان سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. اس کے بعد سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. اس کے بعد سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. سیدنا ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل ہیں. اس پر تو امت کا اجماع ہے، اہل سنت میں کوئی اختلاف نہیں. تھوڑا سا مائنر سا جو اختلاف ہوا، وہ بھی میجورٹی نے نہیں کیا، کچھ اہل سنت کے کچھ لوگوں نے، کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل ہیں. صرف افضلیت کی بات ہے. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر کوئی تان نہیں، ان کے دور خلافت پر زبان درازی نہیں، اسی طرح ان کی شان میں کوئی اور تنقیص نہیں، یا ان کے قاتلوں کو بہت متقی اور پرہیزگار اور معاذ اللہ بیت رضوان والے صحابہ کہنا نہیں، بلکہ صرف یہ ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان، ان کے فضائل زیادہ ہیں. اگرچہ خلافت میں تیسرا درجہ جو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک درجہ اوپر ہے، وہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کا ہے. تو سیدنا ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بارے میں کسی اہل سنت کے ہاں کوئی اختلاف نہیں اس بات میں کہ وہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہر حال میں افضل ہیں. لیکن مرزا صاحب نے اب سیدنا ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما،
उनकी शान को भी घटाने की कोशिश शुरू कर दी है। तफसीली बात फिर हम करेंगे, अभी तो मैं उनका एक कॉल नकल कर देता हूँ जो कुछ दिन पहले मैंने सुना। वो कहते हैं कि जिस तरह और जिस किस्म की मदद सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, वो अबू बकर उमर ने भी नहीं की। नऊज़ु बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। हज़रत मूसा के साथ सपोर्टिव कौन था सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट? क्या योशुआ इब्ने नून थे? हज़रत हारून थे। नबी अलैहिस्सलाम के साथ इस लेवल का सपोर्टिव ना अबू बकर थे ना उमर थे, सिर्फ हज़रत अली थे। ये नीम राफ़ज़ियत आहिस्ता आहिस्ता राफ़ज़ियत में बदल रही है, अल्लाह तबारक व ताला हिदायत दे। और हमारी अव्वल तो आखिर यही कोशिश है कि अल्लाह तबारक व ताला उन्हें हिदायत नसीब करे। हम दुआ भी करते हैं और हम जो कुछ हर हफ्ते अर्ज़ करते हैं आप अहबाब के सामने लेक्चर देते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं, उसमें भी अल्लाह तबारक व ताला इस बात पर शाहिद है कि हमारी यही कोशिश है कि जो लोग सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के हवाले से कुरान और सुन्नत की नुसूस और तालीमात से हट रहे हैं, कुछ मुगालतों और कुछ इश्कालात की वजह से जो नीम रवाफिज़ की तरफ से उन पर डाले जाते हैं, हमारी कोशिश ये है कि वो लोग उन मुगालतों से और उन इश्कालात से हट जाएँ। और अल्हम्दुलिल्लाह हम उसमें अल्लाह के फजल व करम से कामयाब भी हो रहे हैं। आए दिन लोग राबता करते हैं, आए दिन रोज़ाना ही तकरीबन किसी न किसी भाई का मैसेज आता है कि अल्लाह तबारक व ताला ने आपकी वजह से हमें सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के हवाले से गुमराही से बचा लिया है। और ये वो लोग हैं जो हमें लिख कर, बोल कर, कॉल करके, मैसेज करके, ईमेल करके बताते हैं या हमारे वीडियोस पे कमेंट करते हैं फेसबुक पेज पे भी, ये वो लोग हैं। और जो लोग नहीं बताते वो अल्हम्दुलिल्लाह उनसे भी ज़्यादा हैं। कुछ लोग बोल कर बता देते हैं, कुछ लोगों के अकायद दुरुस्त हो गए हैं, उन्होंने उसका इजहार यानी हमें बोल कर नहीं किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उसमें कामयाब जा रहे हैं। और बाकी अहबाब को भी, जो भी मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब के मुतासरीन हैं, उनसे अकीदत रखने वाले हैं, हमारी उनसे ये गुजारिश है कि हम आपके खैरख्वाह हैं, हमारी बातें तासुब को पीछे रख कर, तासुब की पट्टी हटा कर हमारी बातें सुने। सैकड़ों वीडियो क्लिप्स जो हैं वो हमारे YouTube चैनल पे मौजूद हैं, जिसमें मिर्ज़ा साहब की ख़यानतें, उनकी जहालतें, उनके झूठ, उनकी तहरीफ़ें हमने पेश कर दी हैं। मिर्ज़ा साहब उसका जवाब देने से कासिर हैं, मिर्ज़ा साहब ने किसी एक बात का भी जवाब नहीं दिया। ये इस बात की वाज़े दलील है कि मिर्ज़ा साहब के पास जवाब नहीं है। तो जो लोग उनसे अकीदत रखते हैं, उनकी बातें सुनते हैं, उनको अब गौर करना चाहिए, अल्लाह के लिए वो इस बात पर गौर करें। और हम इस दुनिया में उन पर हुज्जत तमाम कर चुके हैं, क़यामत के दिन अल्लाह के यहाँ उनका कोई उज़र नहीं चलेगा। वो ये नहीं कह सकेंगे कि हमने तो एक ही बात सुनी थी बस, हमें तो जी अहादीस सुनाई गई तो हमने वही समझ लिया जो हमें समझा दिया गया, अहादीस का जो सही फॉर्म था हमें किसी ने बताया ही नहीं, किसी ने हमें समझाया ही नहीं कि आप गुमराही की तरफ जा रहे हैं और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के हवाले से हमारा अकीदा बिगड़ रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने हुज्जत तमाम कर दी है, अब आप पर ये फ़र्ज़ है हर शख्स पर कि वो ठंडे दिल से बिल्कुल न्यूट्रल होकर हमारी बात सुने, वो देखे कि हक कहाँ है, जो बात दुरुस्त है उसको ज़रूर कबूल करे, वरना क़यामत के दिन जवाबदही का मामला बड़ा सख्त होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिश कावश को अल्लाह तबारक व ताला समर आवर कर रहा है। तो सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से बहुत सारी जो बातें हैं, बहुत सारे एतराज़ात, इश्कालात, उनके जवाबात हमारे पिछले 3 कंप्लीट लेक्चर्स में दिए जा चुके हैं। ये आज चौथा हमारा लेक्चर है, ये भी इसी मौजू पे है। और अब इंशाल्लाह इस मौजू को हम कमा हक़ो हु मुकम्मल करेंगे, कोशिश ये करेंगे कि इस हवाले से कोई बात रह ना जाए, जितने भी इश्कालात हैं, जितने भी एतराज़ात हैं वो पहले हम रफ़ा करेंगे। जो फ़ज़ाइल कुरान और सुन्नत से साबित हैं सहाबा इकराम के, खुसूसन सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के, वो हम इंशाल्लाह आखिरी किस्त में यानी सबसे आखिर में वो पेश करेंगे। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर एक एतराज़ मिर्ज़ा साहब ने अपने गुमान के मुताबिक बड़ा तीर मारा है। कहते हैं जी देखो, इन लोगों से पूछो, यानी अहले सुन्नत की बात करते हैं जो दिफा मुआविया का काम करते हैं, सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दिफा करते हैं,
उनके बारे में कहते हैं जी इनसे पूछ के देखो कि ये क्या खलीफा राशिद कहते हैं सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। और ये बहुत सारे लोगों को ये इश्काल डाला गया कि देखो जी अगर सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इतने ही अच्छे हुक्मरान थे फिर उनको खलीफा राशिद क्यों नहीं कहा जाता। हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी भी हैं और रज़ी अल्लाह अन्हु भी हैं, तो फिर आखिर क्या वजह है कि उनके दौरे हुकूमत को खिलाफत राशिदा नहीं कहा जाता? अगर वो वाकई खलीफा थे तो उनकी हुकूमत खिलाफत राशिदा क्यों नहीं है? ये मुझसे तो ना पूछे मेरे भाई, ये तो आप अपने बुजुर्ग बाबों से पूछें वो खलीफा राशिद क्यों नहीं है। खिलाफत राशिदा जो है उसकी तायीन हदीस में 30 साल आ गई, अगरचे कुछ लोगों ने उस हदीस पर जरा की है लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसका जवाब दिया। मिर्ज़ा साहब के पास उसका कोई जवाब नहीं था, वो तो तहकीकी आदमी नहीं, इस फील्ड के आदमी नहीं है ना। हदीस क्या है, मतन क्या है, सनद क्या है, रिजाल क्या है, जरा उतादील क्या है, मिर्ज़ा साहब बिल्कुल इससे कोरे हैं। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह उसका जवाब भी हमने दिया जब 30 साल खिलाफत वाली हदीस पर एतराज़ किया। अगरचे एतराज़ करने वाले जो अहबाब थे वो बदनीयत नहीं थे, वो इस हवाले से नहीं थे कि वो सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु या खुलफाए राशिदीन उनकी खिलाफत को दागदार करना चाहते हों, लेकिन उनका एक नुक्ता नज़र था कि ये खिलाफत वाली जो 30 साल वाली हदीस है वो ज़ईफ़ है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसका दिफा किया और मुदल्लल तौर पर हमारे हाफिज़ मोहम्मद बिलाल साहब ने बहुत तफसीली तौर पर उस पर लिखा अल्हम्दुलिल्लाह, और ये बात वाज़े की कि 30 साल दौरे खिलाफत रहा, खिलाफत राशिदा का दौर, और उस पर हदीस जो है वो बिल्कुल सही है और दलील के साथ उन्होंने ये बात साबित कर दी। तो मिर्ज़ा साहब ये इश्काल पेश करने की कोशिश करते हैं, लोगों के जहनों में ये इश्काल डालने की कोशिश करते हैं कि जब खलीफ़ा राशिद सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहीं हैं, खलीफ़ा राशिद नहीं हैं, तो इसका मतलब है कि उनकी हुकूमत और उनका दौर अच्छा नहीं था। अगर उनका दौर अच्छा होता तो उसको दौरे खिलाफत कहा जाता या खिलाफत राशिदा कहा जाता। हम इसका जवाब देने से पहले मिर्ज़ा साहब से ही सवाल कर लेते हैं। एक छोटा सा सवाल है मिर्ज़ा साहब, और ये ऐसा सवाल है, ये ऐसा आपके गले का कांटा बनने वाला है कि ता क़यामत और ता वफ़ात, आप मरने तक जब तक अल्लाह तबारक व तआला आपको हिदायत नहीं दे देता, इस कांटे को ना आप निगल सकते हैं ना आप उगल सकते हैं। यानी आपके पास इसका जवाब है ही नहीं। आप जो कहते थे ना कि अहले सुन्नत के पास इसका कोई जवाब नहीं है, सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो लोग दिफा करते हैं उनके पास इसका कोई जवाब नहीं है कि वो खलीफा राशिद नहीं थे तो फिर अच्छे हुक्मरान कैसे हो गए। मिर्ज़ा साहब के बकौल के अहले सुन्नत लाजमी तौर पर ये कहेंगे कि उनके दौरे हुकूमत में वो खसूसियात नहीं थी जो खुलफाए राशिदीन के हुकूमत में थी, तो इसका मतलब है खराबियाँ थी, इसका मतलब यह है कि अदल व इंसाफ़ नहीं था, इसका मतलब यह है कि जुल्म व सितम था माज़ल्ला। तो लिहाजा साबित हो गया कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चूँकि खलीफा राशिद नहीं है इसलिए वो अदल व इंसाफ़ नहीं करते थे और उनका दौर अदल व इंसाफ़ वाला दौर नहीं है। मिर्ज़ा साहब मेरा एक छोटा सा सवाल है, मैं आपसे पूछता हूँ इस वीडियो की वसातत से, और हम आपके जवाब का इंतज़ार करेंगे, और हमें पता है कि जिस तरह पहले किसी सवाल का जवाब नहीं आया इस सवाल का जवाब नहीं आएगा, क्योंकि आप ख़ुद कहते हैं कि इल्म का कोई जवाब नहीं होता। इल्म तो एटम बम होता है, इल्म का कोई जवाब नहीं होता। ज़रा इल्म का तो जवाब ही कोई नहीं होता, इल्म तो तलवार है, इल्म वो तलवार है जिसके आगे एटम बम भी काम नहीं करता। इसलिए ये इल्मी सवाल है ना, इसका जवाब आपकी तरफ से नहीं आएगा हमें यकीन है। आपने सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहिमहुल्लाह ताला उनको खलीफा कहा, आपने कहा, और ये सिर्फ आपने नहीं कहा, आपके जो उस्ताज हैं इस मामले में सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दीगर सहाबा किराम की तौहीन के मामले में इसहाक जालवी साहब अल्लाह के पास जा चुके हैं, अल्लाह तबारक व ताला उनसे उनके आमाल के मुताबिक मामला करे। तो इसहाक जालवी साहब भी कहते थे कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद थे, मरवान का पोता था मगर वो वली है, खलीफा राशिद है उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह। ये अल्फाज हैं उनके कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद थे, और मिर्ज़ा साहब आपने भी कहा कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ अच्छे खलीफा थे। सैयदना उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अल-मुतवफ़ा 101 हिजरी, जो बनू उमय्या में एक अच्छे खलीफा थे,
जहां इतने बुरे खलीफा थे उनमें से एक अच्छे खलीफा। अच्छा खलीफा तो माना खलीफा हो गया ना, अब अच्छे का क्या माना है? अच्छे को अगर अरबी में कन्वर्ट करें तो राशिद ही बनेगा ना। खलीफा अगर अच्छा हो तो उसको खलीफा राशिद कहते हैं, और अगर अच्छा ना हो तो खलीफा गैर राशिद, कि वो खलीफा राशिद नहीं थे। आपने कहा कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद थे। आपके गुरु और उस्ताद इसहाक़ जालवी साहब ने भी कहा कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद थे। मेरा आपसे सवाल है कि जब हदीस में आ गया कि खिलाफत राशिदा 30 साल है, और ख़ुद आपके बकौल वो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की शहादत के बाद 6 महीने सैयदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का दौर भी है वहाँ ख़त्म हो गई, उसके बाद खिलाफत राशिदा नहीं रही, तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह जो बहुत बाद में आए सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की ही नस्ल से हैं, सैयदना मुआविया के बेटे यजीद, यजीद के बेटे फिर आगे, तो आपने ख़ुद कहा कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की जो पोती थी उनके वो बेटे थे, तो तीसरी चौथी नस्ल में जाकर एक बंदा खलीफा राशिद बन गया, 30 साल वाली जो खिलाफत वाली हदीस है उसका क्या मतलब हुआ? आप क्या जवाब देंगे? आपके पास कोई जवाब नहीं है, आप जवाब नहीं देंगे। क्यों? जवाब मैं बताता हूँ आपको। खलीफा राशिद सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मजमाइन, इसी तरह सैयदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत 6 महीने, ये खिलाफत राशिदा का एक दौर है ना। इसका ये मतलब नहीं कि उसके बाद कोई अच्छा खलीफा नहीं आ सकता, या उसके बाद जो भी आएगा वो ज़ालिम और गैर आदिल हुक्मरान होगा। क्या इससे ये मुराद है? मैं आपको इसकी कुछ मिसालें देता हूँ। एक वो मिसाल है जिससे आपने एक गलत मफहूम अख़ज़ करने की कोशिश की। आज मैं आपकी जो इस हवाले से ख़यानत है उसको वाज़े करूँगा। सही बुखारी में 1392 नंबर हदीस है और सही मुस्लिम में 567 नंबर। इस हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने फ़रमाया, जब वो फ़ौत हो रहे थे तो उन्होंने 6 बंदों को मुंतखब किया जिनमें एक सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो थे, और कहा कि तुमने आपस में फ़ैसला करना है और मशवरा करना है कि किसको खलीफा बनाया जाए, मेरे बाद खिलाफत का कौन हकदार हो, इन 6 में से ही कोई होगा और ये 6 खुद आपस में फ़ैसला करेंगे। वो तो पता था सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को कि सब जब फ़ैसला करेंगे तो एक दूसरे की तरफ करेंगे कि ये हो ये हो, तो अपने में से सबसे जो बेहतरीन होगा वो उसको सब मिलकर मुंतखब कर लेंगे। तो उस वक़्त सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने फ़रमाया कि ये 6 वो लोग हैं अल्लज़ीना तूफ़िया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा अन्हुम राज़िन। इस हदीस में कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फ़ौत हुए तो ये 6 वो लोग हैं कि जिनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी थे। अब ये हदीस है सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है मुत्तफ़क़ुन अलैह। इस हदीस से आपने अपना बातिल नज़रिया कैसे साबित करने की कोशिश की? आपने कहा कि इसका मतलब है कि कुछ लोग ऐसे भी थे जिनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी नहीं थे, और अगर मैं कत्ल हो जाऊं तो इन 6 बंदों के अलावा किसी को खिलाफत के मामले में शामिल ना करना जिनसे नबी अलैहिस्सलाम वफात तक राजी रहे। इसका मतलब है कुछ ऐसे भी थे जिनसे हुजूर वफात के वक्त नाराज थे, नाऊज़ु बिल्लाह। यानी सहाबा कराम कुछ ऐसे थे, आपके बकौल मिर्ज़ा साहब, कुछ सहाबा कराम ऐसे थे जिनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी नहीं थे, नाऊज़ु बिल्लाह। हालांकि अगर आपने इस्तदलाल करना था, ये राफजियों वाला इस्तदलाल, बातिल इस्तदलाल अगर करना था तो सही तरह से तो यूं बनता था कि इन 6 से राजी थे, बाकी किसी से भी राजी नहीं थे, क्योंकि सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला तो फरमा रहे हैं कि ये 6 वो लोग हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी होकर दुनिया से गए हैं इनसे। तो इसका मतलब अगर उलट निकालना है तो फिर ये था कि इन 6 के अलावा किसी से आप राज़ी नहीं थे, बाकी सब से नाराज़ थे, और उनमें तो अहले बैत के अफराद भी शामिल हैं, उनमें तो हसन हुसैन भी शामिल हैं, उनमें से तो और लोग भी शामिल हैं। तो नऊज़ु बिल्लाह इसका ये मतलब बनता है कि इन 6 से राज़ी थे, बाकी किसी से राज़ी नहीं थे। इसका मतलब यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बहुत राज़ी थे, क्योंकि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ास अफराद थे, इनसे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा राज़ी थे। इसका ये मतलब नहीं कि बाकियों से नाराज़ थे या बाकियों में से कुछ से नाराज़ थे, नऊज़ु बिल्लाह। ये बात अहले सुन्नत में से किसने की है मिर्ज़ा साहब?
क्यों आप राफजियत को अहले सुन्नत में घुसेड़ने की कोशिश कर रहे हैं, और इंशाल्लाह इस कोशिश को हम कामयाब नहीं होने देंगे। हम अल्लाह के फजल व करम से आपकी ये ख्यानतें पकड़ते रहेंगे। दूसरी बात यह है कि सही बुखारी में 3661 नंबर हदीस है, 3661 नंबर हदीस, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु और सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, उन दोनों के दरमियान किसी मामले पे अनबन हो गई, कोई इख्तलाफ हो गया, वो इख्तलाफ थोड़ा आगे बढ़ गया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को राज़ी करने की कोशिश की कि चलो जो हो गया सो हो गया, उसको छोड़ दें। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु नाराज़ ही रहे। फिर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु जब उठकर चले गए तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को ख्याल आया कि ये तो काम ख़राब हो गया है, उन्होंने जब माजरत की तो मुझे कबूल कर लेनी चाहिए थी। तो सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उठकर फिर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे गए, लेकिन उतनी देर में सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु घर की बजाय रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मस्जिद में पहुँच चुके थे। जब सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में पहुँचे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये मामला गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक मुतगय्यर हो गया, रंग आपका बदल गया गुस्से की वजह से, आप सख्त नाराज़ थे। नाराज़ किस पे? सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पे। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हालत देखी, नाराज़गी तो बर्दाश्त नहीं हुई। अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, इन्नी कुंतु अज़लम, गलती तो मेरी थी, मैंने जुल्म किया उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर किसी मामले में, तो आप उन्हीं पर नाराज़ हो रहे हैं, मेरी गलती थी, आप नाराज़गी ख़त्म कर दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक़्त इरशाद फरमाया कि हल अंतुम तारिकू ली साहिबी, उमर मेरी वजह से मेरी तरफ ही देखो, मेरी तरफ देखकर भी मेरे साथी से दरगुजर नहीं कर सकते। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरे साथी हैं, साहिबी साहिब सहाबी, तो इसका मतलब क्या ये होगा कि अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के अलावा कोई सहाबी नहीं था? जिस तरह ये बातिल यानी इस्तदलाल एक दफ़ा मिर्ज़ा साहब के उस्ताद इसहाक झालवी साहब ने किया, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को तंबीह करते हुए फरमाया कि ला तसुब्बु असहाबी, कि मेरे सहाबा को बुरा ना कहो। अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु से जब उनकी मुखालफत हुई, कोई मामला बना, तो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सहाबा से खारिज कर दिया खालिद बिन वलीद रजी माज़अल्लाह। तो यहाँ हम पूछते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से कि उमर हल अंतुम तारिकू ली साहिबी, क्या मेरे दोस्त मेरे साथी मेरे सहाबी को मेरी वजह से तुम माफ़ नहीं कर सकते, तो क्या इससे ये मुराद हुई कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के अलावा आपका कोई साहिब नहीं था, आपका कोई सहाबी नहीं था, आपका कोई साथी नहीं था? नऊज़ु बिल्लाह। क्यों आप इस तरह के गलत मतलब लेते हैं? इन दोनों हदीसों से क्या मुराद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फौत हुए तो वो इन छः से राज़ी थे, इसका मतलब ये नहीं कि बाकी छः से नाराज़ थे, इसका मतलब ये है कि इनसे बहुत ज़्यादा राज़ी थे, इनकी खिदमात ज़्यादा हैं इस्लाम के लिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके हवाले से बहुत ज़्यादा राज़ी थे, इसका ये मतलब नहीं कि इनके अलावा बाकी सब से नाराज़ थे। इसी तरह जब सैयदना अबू बकर रजी अल्लाह तआला के बारे में आपने इरशाद फरमाया कि मेरी वजह से मेरे साथी मेरे सहाबी मेरे साहिब को तुम माफ़ नहीं कर सकते, उनसे दरगुजर नहीं कर सकते, तो इसका ये मतलब नहीं था कि अबू बकर के अलावा कोई भी आपका साथी आपका साहिब या आपका सहाबी नहीं था। ये तो बातिल इस्तदलाल है ना, जो मिर्ज़ा साहब आपकी तरह के कुछ लोग कर लें तो इसका क्या एतबार है? तो बात ये थी कि जब कहा जाए कि फलां जो है उससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी थे फौत हो गए, इसका ये मतलब नहीं बाकियों से नाराज़ थे, या किसी को आप कहें कि ये मेरा साथी ये मेरा साहिब मेरा दोस्त है, इसका ये मतलब नहीं कि बाकी दुश्मन है माज़अल्लाह। तो ये क्यों कहा गया? इसलिए कि इनसे ज़्यादा राज़ी थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक इनसे ज़्यादा था, बस इसी चीज़ का इजहार किया गया। तो जब खिलाफत राशिदा की बात आई ना कि 30 साल का दौर खिलाफत राशिदा का दौर है, इसका मतलब ये नहीं था कि इसके बाद अच्छी हुक्मरानी नहीं आएगी, अच्छा खलीफा ही कोई नहीं आएगा, इसका मतलब ये था कि इन जैसा अच्छा नहीं होगा। वो तो ज़ाहिर है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे अच्छे तो सैयदना उमर भी नहीं थे, सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे अच्छे तो सैयदना उस्मान भी नहीं थे,
और सैदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और सैदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो उनके बाद आए, तो अबू बकर उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से वो अच्छे नहीं थे उनके मुकाबले में, तो वो कम तर थे ना, उनका दर्जा भी, उनके फ़जाइल भी, उनकी शान भी, उनका मकाम भी उनसे कम है। तो ये तो एक ऐसी फजीलत है जिसमें किसी का बस ही नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला ने इंतखाब किया। अब सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अब कोई कहे कि उमर रज़ी अल्लाह तआला की फजीलत ज़्यादा क्यों नहीं थी, उनका क्या कसूर था? अब सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला का क्या कसूर था कि अबू बकर से नीचे आ गए और उमर से भी नीचे आ गए, और अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का क्या कसूर था कि अबू बकर उमर और उस्मान से नीचे आ गए, वो चौथे नंबर पर? कसूर नहीं था, ये तो अल्लाह की तकसीम है, इस पर एतराज़ किस चीज़ का है? तो ये जो 30 साल खिलाफत की बात है, 30 साल खिलाफत अल्लाह तबारक व ताला ने मुकर्रर कर दिया था कि इस उम्मत में ये जो अफराद हैं बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। उसके बाद अब सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर आता है, ये नहीं माज़ल्लाह वो ज़ुल्म व सितम वाला और बुरा दौर था, उनके मुकाबले में कम तर था, बस यही बात है। खुद आप इस बात के इकरारी हैं कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से दूसरी तीसरी चौथी पुश्त में जाकर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद थे। आपके उस्ताद इसहाक जालवी साहब इस बात का इकरार कर रहे हैं कि वो खलीफा राशिद थे। मरवान का पोता था मगर वो बड़ी है खलीफा राशिद है उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह। अच्छा, यही तो मुलूकियत थी सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुलूकियत पर आपको एतराज़ है कि उन्होंने यजीद को जानशीन बना दिया, इसी पर एतराज़ है ना आपको? उसी जानशीनी में आगे चल के उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ भी बनते हैं और उसको आप खलीफा राशिद कहते हैं। ये दोगली पॉलिसी और मुनाफ़क़त क्यों है? अगर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद, हम भी कहते हैं खलीफा राशिद हैं, लेकिन वो मुलूकियत में हैं, वो मलिक हैं, वो बादशाह हैं, फिर भी खलीफा राशिद हैं, तो हम कहते हैं सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ से लाखों दर्जे करोड़ों दर्जे अफजल हैं। गैर सहाबी का किसी सहाबी से तकाबुल तो हो ही नहीं सकता। अगर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद हैं तो फिर सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो लाखों करोड़ों अरबों खरबों दर्जे ज़्यादा इस बात के लायक और मुस्तहिक हैं कि वो खलीफा राशिद हैं। अब आपको मिर्ज़ा साहब उम्मीद है बात समझ आ गई होगी, और अगर समझ नहीं आई तो आप पर लाजिम है कि आप इस बात का जवाब दें कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद कैसे हैं। अगर खिलाफत के 30 साल थे और खिलाफत राशिदा ख़त्म हो गई, उसके बाद किसी को खलीफा राशिद कहना जायज़ ही नहीं है, तो फिर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ खलीफा राशिद कैसे हैं? आपके उस्ताद इसहाक जालवी साहब के बकौल और आपके बकौल अच्छे खलीफा हैं। सैयदना उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाहि ताला अल मुतवफ़ा 101 हिजरी, जो बनू उमैया में एक अच्छे खलीफा थे, जहाँ इतने बुरे खुलफा थे उनमें से एक अच्छे खलीफा। आपने खलीफा राशिद का लफ्ज़ नहीं बोला, उर्दू में उसको ट्रांसलेट कर दिया ना, उसकी ट्रांसलेशन ये है खलीफा राशिद की अच्छा खलीफा। अगर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ उन 30 सालों के बाद भी अच्छे खलीफा और खलीफा राशिद हो सकते हैं, तो आपको क्या तकलीफ़ है कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अच्छा खलीफा कहा जाए, जबकि उनके फ़ज़ाइल अहादीस में मौजूद हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी मौजूद हैं। हमारा पहले भी पूरा लेक्चर रिकॉर्डेड मौजूद है, आइंदा भी हम इंशाल्लाह तफसील से दोबारा उन्हें डिस्कस करने वाले हैं। इसी तरह सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के हवाले से हम पेश कर चुके हैं, सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिन पर अपनी ज़िंदगी फ़िदा करती हैं, कहती हैं कि मेरी ये ख्वाहिश रही कि मेरी उम्र जो है वो मुआविया को लग जाए। उम्मुल मोमिनीन, हमारी माँ जिस पर फ़िदा होती है उसके बारे में तुम कहते हो कि वो खलीफा राशिद नहीं थे, वाह। और फिर सैयदना अबू दरदार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद आपकी तरह की नमाज पढ़ने वाला मुआविया से बढ़कर मैंने कोई नहीं देखा। सुन्नत की इक्तदा में भी आ गए और अदल व इंसाफ में भी आ गए हैं। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान हमने नकल किया। इसी तरह दीगर सहाबा किराम ने आपकी शान और आपका मकाम बयान किया, इसके बावजूद भी आप कहते हैं कि वो खलीफा राशिद नहीं है और खलीफा राशिद नहीं कह सकते, लिहाजा इसका मतलब है कि उनके दौरे हुकूमत में खराबियाँ और खामियाँ थी। नऊज़ुबिल्लाह, सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का 20 साल दौरे हुकूमत अदल व इंसाफ की आला तरीन मिसाल है। कोई उंगली उठा के दिखाए अहले सुन्नत में से किसी मुहद्दिस ने तान की हो सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे हुकूमत पर, आप लोगों का क्या एतबार है? आप लोग जिन्होंने सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा राशिद, जिनको खुद आप भी खलीफा राशिद कहते हैं, आपने उनको भी माफ़ नहीं किया, आपने कहा कि उनकी खराबियाँ दार आई थी,
उन्होंने अपनों को नवाजना शुरू कर दिया था, मौदूदी साहब ने लिखा और जालवी साहब ने बोला, और आपने उन लोगों की दुम पकड़ी और उसी तरह सैयदना उस्मान रजी अल्लाह तआला पर तान करने की शुरू कर दी। आपने कहा मिर्ज़ा साहब के उस्मान रजी अल्लाह तआला उन्होंने गलतियाँ की दौरे हुकूमत में, निज़ाम हुकूमत चलाने में, और जो लोग खड़े हुए बिल्कुल उनका स्टांस ठीक था। साहबे इकराम को इख्तलाफ हो गया था हज़रत उस्मान की पॉलिसी से, वो इख्तलाफ जेन्युइन था। नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, हम पीछे वाजे कर चुके हैं कि वो तो मुनाफिकीन थे, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से हम वाजे कर चुके हैं कि सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ खड़े होने वाले, उन्हें खिलाफत से अलहदा करने का मुतालबा करने वाले और उन्हें शहीद करने वाले मुनाफिकीन थे, सहाबा इकराम में कोई भी नहीं था, वो मुनाफिकीन थे। और जो मुनाफिकीन हैं, आप उनकी तारीफ़ में रतबुल लिसान है कि उनका मुतालबा बहुत ठीक था। आप सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के दौरे हुकूमत पर राज़ी नहीं हैं, जिनको आप ख़ुद खलीफा राशिद कहते हैं, तो फिर सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला से आप कैसे राज़ी होंगे? आपको तो सैयदना उस्मान पर एतराज़ात हैं, झूठे हैं वो भी, और सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला पर जो आपको एतराज़ात हैं वो भी सारे झूठे हैं। कोई एक सही सनद से एक रिवायत पेश करें, अहले सुन्नत के किसी एक मुहद्दिस और इमाम और फकीह जो सिका हो और मोतबर हो, उसका कोई कौल पेश करें कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला का दौर तो ज़ुल्म व सितम वाला दौर था, वो दौर तो अदल व इंसाफ से आरी दौर था, नऊज़ु बिल्लाह माज़ल्लाह। इसलिए सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला खलीफा राशिद हैं। अगर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा राशिद है ना, तो लाख दर्जे, करोड़ दर्जे, अरब दर्जे, खरब दर्जे सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला औला हैं इस बात के कि उन्हें खलीफा राशिद कहा जाए। आप लोगों को मशवरा दे रहे हैं कि तारीख़ुल खुलाफा जो अलामा सियूती की है, उसमें जनाब सारे हालात मौजूद हैं अलामा सियूती रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी तक, जितने भी हुक्मरान आए सब के हालात उन्होंने बयान किए, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला से लेकर अपने दौर तक जितने भी हुक्मरान थे सब के हालात बयान किए। और उस किताब का नाम क्या है? तारीख़ुल खुलाफा, तारीख़ुल खुलाफा। इसका मतलब मिर्ज़ा साहब आपको भी होश करनी चाहिए थी कि लोगों को आप किताब का नाम बता रहे हैं उस पर गौर ही नहीं कर रहे। तो अलामा सियूती रहमतुल्लाह अलैह ने भी सबको खुलाफा कहा, हालांकि खिलाफत 30 साल बाद ख़त्म हो गई थी ना, उसके बावजूद भी बाद में जो लोग आए हैं हुक्मरान को खुलाफा कहा गया। तो सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला को खलीफा कहना आपको क्यों बुरा लगता है? और अगर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह आपके नज़दीक अच्छे खलीफा हैं, तो मुआविया रज़ी अल्लाह तआला तो बहुत अच्छे होने चाहिए ना, तो आप क्यों नहीं इन बातों को समझते? अल्लाह तबारक व तआला आपको हिदायत नसीब फरमाए। मिर्ज़ा साहब आपने क्या किया? सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को हक पर और उनके जो मुखालिफीन थे सहाबा इकराम उनको माज़ल्ला बातिल पर साबित करने के लिए वो रिवायात सहाबा इकराम पर फिट की जो खारजियों के लिए थी। कहाँ खवारिज? पहले भी हम एक क्लिप जो अपलोड कर चुके हैं कि जन्नती सहाबा और जहन्नमी खवारिज एक पलड़े में, आपने जहन्नमी खवारिज जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किलाबुन्नार जहन्नम के कुत्ते कहा है ना, आपने उनके बारे जो रिवायात थी वो सहाबा इकराम पर फिट करना शुरू कर दी। उन सहाबा इकराम पर जो जंगे जमल वाले हैं, जो अशरा मुबशरा भी जिनमें शामिल हैं, सैयदा आयशा भी जिनमें शामिल हैं रदी अल्लाह तआला अन्हो मजमईन, और वो सहाबा इकराम जो जंगे सिफीन वाले हैं जिनमें सैयदना मुआविया हैं, सैयदना अमर बिन आस हैं, सैयदना मुगीरा बिन शोबा हैं, सैयदना मुगीरा बिन शोबा तो बैत रिजवान वाले हैं ना, आपके बकौल भी कुरान ने कहा कि रदी अल्लाह अन्हो वरदू अन्हो, तो इन सहाबा इकराम पर वो जहन्नमी कुत्तों वाली रिवायात फिट करनी शुरू कर दी आपने, शर्म नहीं आई आपको? अल्लाह तबारक व तआला आपको हिदायत दे। उसकी मिसाल क्या है? मुसनद अहमद में 11307 नंबर रिवायत थी कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना जूता दिया गांठने के लिए, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा भी मौजूद थे, आपने इरशाद फरमाया कि तुम में एक ऐसा शख्स है जो कुरान की तावील की खातर मुसलमानों के ख़िलाफ़ तलवार उठाएगा, मुसलमानों के ख़िलाफ़ तलवार उठानी पड़ेगी उसे कुरान पर अमल करने के लिए। तो आपने साबित ये करने की कोशिश की कि सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के ख़िलाफ़ और सहाबा इकराम के ख़िलाफ़ और सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और दीगर सहाबा इकराम जो उनके ग्रोह में शामिल थे उनके ख़िलाफ़ सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने जो तलवार उठाई थी उसका हुक्म कुरान ने दिया था। तो ये हज़रत अली अपनी जंग पे नहीं पछताते थे? जिसको नबी की मोहर लगी हो वो तो धड़ल्ले से जंग करता है। हालांकि ये आपकी ख़यानत है मिर्ज़ा साहब, आपको यही पता नहीं है कि ये जो रिवायत है ये तो खारजियों के बारे में थी,
जिसके बारे में अहले सुन्नत में से किसी का कोई इख्तलाफ ही नहीं है। सब कहते हैं कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खारजियों से किताल किया है, और खारजियों से किताल करना, उनको कत्ल करना, ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि खारजी जहाँ नज़र आए उसको कत्ल करो, वो आपने उनकी सिफात बताई थी, और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन में ऐसी कोई सिफात नहीं पाई जाती थी। आपने तो फरमाया कि ये यमरुकून मिनद्दीन मुरूक अस्सामी मिन रमिया, ये तो दीन से इस तरह निकल जाएंगे जिस तरह तीर वगैरह जिस्म को फाड़ कर निकल जाता है। इनके पास दीन होगा ही नहीं, और आप उसको सहाबा इकराम पर फिट कर रहे हैं। इन लोगों के बारे में जो रिवायात थी, मैं आपको बताता हूँ कि यही अल्फाज कि कुरान की तावील की खातिर जो किताल करना था वो सहाबा इकराम के लिए नहीं था, वो तो खारजियों के लिए था। उस पर कई अहादीस भी हैं, मिसाल के तौर पर कुरान करीम में जो अल्लाह तबारक व ताला ने लड़ाई का हुक्म दिया है, तो ये तो सहाबा इकराम काफरों के ख़िलाफ़ इसको पेश करते रहे, काफरों के ख़िलाफ़। जिस तरह के ये सुन्नत नसाई में रिवायत मौजूद है, उमरतुल कज़ा के मौके पर अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे चल रहे थे और फरमा रहे थे कि खल्लू बनिल कुफार अनसबीली अलयौम नज़रिबकुम अला तंज़ीली, कि हम कुरान करीम के हुक्म के मुताबिक काफरों से लड़ाई कर रहे हैं। बिल्कुल वही अल्फाज जो आप पेश कर रहे थे मुसनद अहमद से, और इसी तरह सुनन कुबरा बहकी में ये अल्फाज हैं कि कद नज़ल अर्रहमान फ़ी तंज़ीली नहनु क़ातलनाकुम अला तावीली। ये सुन कुबरा बहकी में 21037 नंबर रिवायत है। अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये शेर काफरों के ख़िलाफ़ पढ़ रहे थे कि नहनु क़ातलनाकुम अला तावीली, हमने कुरान के हुक्म के मुताबिक तुमसे लड़ाई की है। इसी तरह मुसनद बज़ार में भी ये रिवायत मौजूद है, सुनन नसाई में दो जगह पर यह रिवायत मौजूद है कि अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में काफ़रों को मुखातब करके कहा कि हम कुरान की तावील की खातिर यानी कुरान पर अमल करने के लिए तुमसे लड़ाई कर रहे हैं। और ये जो रिवायत है मुसनद अहमद वाली, जिसको आपने सहाबा इकराम के ख़िलाफ़ फ़िट करने की कोशिश की है कि अली रज़ी अल्लाह ताला कुरान का हुक्म मान कर सहाबा के ख़िलाफ़ लड़ेंगे नऊज़ु बिल्लाह, ये सलफ़ सालिहीन ने क्या कहा। इमाम इब्ने हिब्बान रहिमहुल्लाह ताला जो 354 हिजरी में फौत हुए हैं, उन्होंने सही इबन हिब्बान में यही रिवायत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का खारजियों के ख़िलाफ़ लड़ना, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो किताल था कुरान के हुक्म के मुताबिक, वो फरमाते हैं कि ज़िक्र वस्फ़िल कौम अल्लज़ीना क़ातलहुम अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु अला तावीलिल कुरान, उन लोगों की सिफत क्या है, वो कौन लोग थे जिनके खिलाफ अली रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कुरान का हुक्म मानकर लड़ाई की, जिन लोगों के खिलाफ कुरान का हुक्म मानकर अली रज़ी अल्लाह ताला ने लड़ाई की वो कौन थे। आगे उन्होंने जो रिवायत पेश की है ज़कर अली रिज़वानुल्लाह अलैहि अल खवारिजा, अली रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने खारजियों का जिक्र किया, तो सारी बात उन्होंने जिक्र की और बताया कि खारजियों से जो लड़ाई थी अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की थी, वो थी जिसको कुरान का हुक्म मानकर अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लड़े थे। और इसी तरह मुश्किलुल आसार में इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह वो फरमाते हैं खारजियों के बारे में कि वहुमुल लज़ीना क़ातलहुम अलीयुन अला तावीलिल कुरान, यही वो लोग थे, इनके अलावा कोई नहीं था। ये तो मिर्ज़ा साहब अब अरबी जानते हों तो उन्हें पता हो कि हसर क्या होता है। इस इबारत में हसर मौजूद है कि सिर्फ और सिर्फ खवारिजी वो लोग थे जिनके खिलाफ कुरान का हुक्म मानकर अली रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने किताल किया। दलालुन नबुव्वा बहकी, आपको याद होगी, बड़ा आप नाम लेते हैं, पढ़ी नहीं आपने, वो शायद कहीं पढ़ी हुई होगी, पढ़ी हुई नहीं है। इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं बाबू मा जा फ़ी अखबारी ही बि खुरूजी हिम वसीमा हूँ, अली रज़ी अल्लाह ताला उन्हों का निकलना खवारिज के ख़िलाफ़ और खवारिज की निशानियाँ जो अहादीस में बयान हुई हैं उनके बारे में, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नबूवत का खासा था, नबूवत के हवाले से जो ख़बरें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए मिली थीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बयान फरमाई, और उनमें आगे वो हदीस उन्होंने सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला यही मुसनद अहमद वाली जो 11307 थी ये इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह ने दलायलुन नबुव्वा बहकी जिल्द 6 सफ़ा 435 पे जिक्र की है, और फरमाया है कि ये खवारिज के बारे में थी, ये खवारिज के बारे में थी कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुरान करीम का हुक्म मानकर खवारिज से किताल करेंगे।
इमाम बगवी रहमतुल्लाह अलैह शरह सुन्ना में लिखते हैं किताल अहले बगजी और लिखते हैं बाबू किताल खवारिजी वल मुल्हिदीन के खवारिज और मुल्हिदीन से किताल का बयान। खवारिज और मुल्हिदीन से सहाबा से नहीं, खवारिज और मुल्हिदीन से। और वहाँ वो हदीस यही लेकर आए हैं अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कुरान का हुक्म मानकर खवारिज और मुल्हिदीन से किताल करेंगे। अलामा ज़ाहिरी रहमतुल्लाह अलैह ने तारीखुल इस्लाम में फरमाया कि फ़कातला अल खवारिज अल्लज़ीन अव्वलुल कुरान बिरायहिम व जहलिहिम। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यह जो किताल कुरान का हुक्म मानकर किया था, ये खवारिज के मुकाबले में किया था, खवारिज के ख़िलाफ़ किया था जिन्होंने कुरान की तावील अपनी राय और जहालत की वजह से गलत की थी। तो अली रजी अल्लाह ताला उन्होंने कुरान का हुक्म मानकर किताल खारजियों से किया। इसी तरह वो फरमाते हैं फ़कातल खवारिज अल्लज़ीन अव्वल कुरान बिरायहिम व जहलिहिम, ये सीयर व अलाम नुबला में भी उन्होंने यही फरमाया। इसी तरह अल बिदाया व नहाया में हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह मुफस्सिर कुरान मुअर्रिख इस्लाम वो फरमाते हैं हदीस उन फी मदह अली रजी अल्लाह ताला अन्हु अला किताल खवारिज कब्बहहुमुल्लाह। खवारिज अल्लाह उन पर लानत करे, उनके ख़िलाफ़ सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने लड़ाई की तो उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही तारीफ़ कर दी थी। क्या तारीफ़ की थी? कि कुरान का हुक्म मानकर अली उनसे लड़ाई करेंगे। ये देखें कि अहादीस क्या कहती हैं, सलफ़ सालेहीन क्या कहते हैं, आइम्मा दीन क्या कहते हैं और मिर्ज़ा साहब क्या कहते हैं। जो हदीस जहन्नमी खवारिज के बारे में थी वो जन्नती सहाबा पर आप फिट कर रहे हैं नऊज़ु बिल्लाह के सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने। ये सिर्फ किस लिए आप कर रहे हैं कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ जो सहाबा कराम थे एक इज्तिहादी वजह से सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के किसास के हवाले से आप उन्हें बातिल पर साबित कर सकें नऊज़ु बिल्लाह। जबकि हम पहले बयान कर चुके हैं कि बुखारी मुस्लिम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम के अल्फाज हम कोट कर चुके हैं कि अदना तौइफतैन बिलहक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम के जो इख्तलाफात थे, जो लड़ाइयाँ हुईं, आपने फरमाया उनमें अली रज़ी अल्लाह तआला ने हक़ के ज़्यादा करीब होंगे, तो हक पर ही दूसरे सहाबा कराम को करार दिया। वरना आप फरमाते कि अली रज़ी अल्लाह तआला ने हक़ पर होंगे और बाकी बातिल पर होंगे। कहाँ सहाबा कराम जिनको खुद नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ पर करार दे रहे हैं और ख़ुद आप लिख चुके हैं कि वो मुज्तहिद थे और उन्हें एक अजर मिले, और कहाँ खवारिज जो जहन्नम के कुत्ते हैं, जो जहन्नम में जाने वाले हैं, जिनके बारे में अहादीस में वईदे हैं और जिनको कत्ल करने का हुक्म है, आप वो सारी हदीसें जो उन खवारिज वाली हैं और सहाबा कराम पर फिट करना चाहते हैं नाऊज़ु बिल्लाह। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फ़ज़ाइल का इनकार करने के लिए आपने बड़े वो छः हथकंडे भी इख्तियार किए हैं। बार बार आपको बताया गया कि आप जो रिवायात पेश कर रहे हैं ये या तो बेसनद हैं या ज़ईफ़ हैं, उनकी सनदों में ये ख़राबियां हैं, लेकिन आप बाज़ नहीं आए। आप बार बार फिर अपनी हठधर्मी की वजह से उन्हीं रिवायात को पेश कर रहे हैं। जैसा कि इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह का वाक़िया है कि इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह दमिश्क में गए, आपने ये कहा कि इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह दमिश्क में गए, वहाँ लोग 300 साल गुजरने के बाद भी हज़रत अली पर लानत करते थे। इमाम नसाई को बड़ा गुस्सा आया, उन्होंने इरादा किया कि मैं अली के फ़ज़ाइल पर किताब लिखूं। तो वहाँ लोगों ने कहा कि हज़रत मुआविया की शान में भी कोई हदीस बयान करें, तो उन्होंने मेरे वाली बात की। मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह ने सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से मेरी वाली बात की। क्या बात की? कि यार मेरी ज़ुबान बंद रहने दो, मेरी ज़ुबान बंद रहने दो मुआविया के बारे में। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं बताएं, तो उन्होंने कहा मुआविया को अल्लाह से आबा होने की वजह से छोड़ दे तो तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं? यानी मुआविया के पास सिर्फ सहाबियत ही है, इसके अलावा कुछ नहीं है, और अगर अल्लाह मुआफ़ कर दे सहाबी होने की वजह से तो क्या काफ़ी नहीं है? इसके अलावा तुम क्या चाहते हो? और फिर कहा कि मुझे तो मुआविया के बारे में सिर्फ़ एक सही हदीस का पता है जो सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है कि खुदा उसका पेट ना भरे। बस इतनी बात थी तो नासबी उन पर टूट पड़े और उनको इतना मारा कि शर्मगाह के ऊपर भी ज़रबे मारी, हत्ता कि वो करीबुल मर्ग हो गए। तो उन्होंने वसीयत की कि मुझे उसी हालत में मक्का ले जाओ, और उनकी ख्वाहिश थी कि जहाँ अहले बैत के घर थे मुझे वहाँ दफन करना। उन्होंने कहा जी हज़रत मुआविया की शान में भी कोई हदीस बयान करें, तो उन्होंने पहले मेरे लिए गल की थी कि यार मेरी ज़ुबान बंद रहने दो। उनका नहीं नहीं बताएं, उन्होंने कहा कि मुआविया को अल्लाह ताला सहाबी होने की वजह से छोड़ दे तो क्या तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं है? फिर कहा कि मुझे तो मुआविया के बारे में सिर्फ एक सही हदीस पता है जो सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है कि खुदा इसका पेट ना भरे। तो उनका ये हदीस ही है, बस ये बात की तो नासबी उन पर टूट पड़े, उनको इतना मारा, उनकी शर्मगाह के ऊपर भी
ज़रबें लगाई हत्ता के वो करीबुल मर्ग हो गए। तो उन्होंने वसीयत की कि मुझे इसी हालत में मक्के ले जाओ। मक्के ले गए और उनको उनकी ख्वाहिश थी कि अहले बैत के घर थे ना मक्के में, जहां पे उन्होंने कहा मुझे वहां पे दफन करना। ये झूठी रिवायत है मिर्ज़ा साहब, हम कितनी दफ़ा आपको बता चुके हैं कि इस तरह की झूठी रिवायतें पेश करके आइम्मा दीन पर बोहतान लगा करके, वो फ़ज़ाइल मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुनकर थे, आप क्या कर लेंगे इस दुनिया में, आप कितनी देर और जी लेंगे? क्या आपने अल्लाह तबारक व तआला के सामने जवाबदेह नहीं होना? आप ख़ुद लोगों को कहते हैं कि तारीख़ की झूठी रिवायात जो हैं वो खोटे सिक्कों से भी ज़्यादा गई गुजरी हैं, खोटे सिक्कों की मानिंद हैं, उनसे कुछ फ़ायदा नहीं होता। तो इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह से ये वाक़ जब साबित नहीं है, इसकी सनद ज़ईफ़ है, हम महनामा सुन्ना में जो 49-54 ये कई साल पहले शाया हुआ था उसमें भी हम इस बात की वजाहत कर चुके हैं, उसके बाद अपने वीडियो लेक्चर्स में भी ये बात बता चुके हैं कि इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह से ये वाक़या और किस्सा साबित नहीं है। फिर आपने एक ढोंग बनाने की कोशिश की कि देखो जी ये सारी किताबों में मौजूद है जी, देखो जी इमाम ज़ाबी ने भी नकल किया है वगैरह वगैरह ने भी नकल किया है, ये वाक़या शहादत वाला तो लिहाजा मुतवातिर हो गया। ये इनकी शहादत का वाक़या तवातुर के साथ तमाम आइम्मा अहले सुन्नत ने, इमाम ज़ाबी हों बाकी आइम्मा ने नकल किया। वाह मिर्ज़ा साहब, हमने इस पर एक वीडियो क्लिप बनाया था कि मुतवातिर का ढोंग, तो वो अहबाब जो हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मौजूद है, वहाँ से उसको देख सकते हैं कि ये कैसे कैसे ढोंग रचाते हैं मिर्ज़ा साहब। जो रिवायत ज़ईफ़ हो जाए और उसको ख़ुद मानना हो उसको कह देते हैं कि मुतवातिर हो गई है, बहुत सारी किताबों में आ गई है, और कुछ रिवायतें बहुत सारी किताबों में भी मौजूद हैं फिर भी कहते हैं कि ये झूठी रिवायत है, ये मनगढ़ंत रिवायत है। मिर्ज़ा साहब आपके नज़दीक उसूल क्या है? हमने उस वक्त भी पूछा था कि अगर इसको आप मुतवातिर कहते हैं तो मुतवातिर की शर्तें क्या हैं, आपको पता है? आप पढ़ लेना हदीस की किताबों में, उर्दू तर्जमे भी अब तो मौजूद हैं, कम अज़ कम उनकी तरफ ही तवज्जो कर लें कि मुतवातिर की क्या तारीफ़ होती। मुतवातिर तो तब होगी जब हर दौर में उसको इतनी बड़ी तादाद बयान करने वाली हो, इतनी बड़ी तादाद। तो हमने कहा था चलो इतनी बड़ी तादाद 100, 70, 40 और आप छोड़ें सबको, आप सिर्फ 7 बंदे ऐसे पेश कर दें, सिर्फ 7 बंदे जो इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह के दौर में उनकी शहादत के दौरान इस वाक़े को बयान करते हैं, सिर्फ 7 बंदे। आप तो तीसरा भी नहीं पेश कर सकते, 7 तो दूस की बात है, और दूसरा भी नहीं आप पेश करेंगे, और फिर जो एक पेश किया उसकी सनद भी ज़ईफ़ है, तो कैसे आप उसको मुतवातिर बना लेंगे? ये क्या ढोंग आपने बनाया हुआ है, यानी ये क्या तरीकाकार आपका क्या है, क्या सिलसिला आपने बनाया हुआ है? जिस रिवायत को आपने रद्द करना हो वो रद्द हो जाती है, और जिसको आपने मानना हो वो चाहे जितनी मर्जी ज़ईफ़ हो उसको आप मुतवातिर बना लेते हैं। आप मुतवातिर की शर्तें इसमें साबित करें, हमारा आपको चैलेंज है, या इसके ज़ईफ़ होने पर आप अलल एलान तौबा करें कि ये रिवायत ज़ईफ़ है, मैं आज तक इसको पेश करके लोगों के जज्बात से खेलता रहा। ऐसी झूठी रिवायत कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला की कोई फजीलत साबित नहीं थी, इसी बात पे इमाम नसाई को शहीद कर दिएगा और इमाम नसाई इसी बार पे अड़े रहे, नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, ये सरासर झूठ है। इस रिवायत की कोई सनद दुनिया में साबित नहीं है, अगर कोई सनद साबित है तो मिर्ज़ा साहब वो पेश कर दें, वरना आइंदा इसे पेश ना करें। लेकिन ये तो हठधर्मी है मिर्ज़ा साहब आपकी, पहले भी हम कई दफ़ा बता चुके हैं, पहले भी बता चुके हैं कि इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह की शहादत का किस्सा साबित नहीं है। वो हमारा वीडियो क्लिप भी मौजूद है, उसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वो भी अहबाब सुन लेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों लोग हमारा वीडियो क्लिप देख भी चुके हैं, लेकिन इसका जवाब आपके पास नहीं है। फिर सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से एक बात जो आप बहुत ज़्यादा उन पर तान करने के लिए पेश करते हैं कि जब सैयदना अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हो गए तो उनको किसी ने आकर बताया सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कि अम्मार शहीद हो गए हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फ़रमाया था कि एक बागी ग्रोह कत्ल करेगा। वो बागी ग्रोह की हम वजाहत कर चुके हैं कि बागी ग्रोह से क्या मुराद है और बागी ग्रोह के अफराद कौन से थे, और ये हमारे 2 वीडियो क्लिप इस पर बहुत अहम मौजूद हैं। एक तो बागी ग्रोह का तारुफ है, और दूसरा जो सैयदना अम्मार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाली हदीस है जहन्नम की तरफ बुलाना, उससे क्या मुराद है। ये 2 क्लिप जो ना अहबाब जिन्होंने नहीं सुने हुए वो दोबारा ज़रूर सुने, उनके लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में हमने दे दिए हैं। तो बहरहाल
वो हदीस जब सुनाई गई सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को, तो सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आगे से ये फरमाया कि असल में तो जो लोग उन्हें लेकर आए हैं उनका कसूर है, उन्होंने क्यों लाकर हमारे सामने उन्हें डाल दिया कि हमारे हाथों, हमारी फौजियों के हाथों वो शहीद हो गए। तो ये बात की उन्होंने, तो एक तो उस पर उन्होंने, मिर्ज़ा साहब ने कहा कि सबसे पहले जो गलत तावील की इब्तिदा की है, तमाम फुकहा ने लिखा है कि वो सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला नऊज़ु बिल्लाह, तमाम फुकहा ने लिखा है कि पहला शख्स इस उम्मत में जिसने अपनी वाज़े गलती की, गलत तावील की है, वो हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला ने है कि उन्होंने हजरत अम्मार के कत्ल की इतनी गलत तावील की। बस मैं इतने कॉमेंट्स के ऊपर रहता हूँ, मैं पार्लिमानी जुबान से आगे नहीं जाना चाहता। एक तो ये बात भी झूठ है कि तमाम फुकहा ने कहाँ लिखा है। दूसरी ये बात हम दलायल से साबित कर चुके हैं, हमारा वीडियो क्लिप मौजूद है कि सबसे पहले गलत तावील की इब्तिदा किसने की। तो उसमें हमने सही हदीस से पेश किया, सही बुखारी से, किताबु तफसीर से, सैयदना अली रजी अल्लाह तआला उन्होंने खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बात थी कि रात को उठकर नमाज़ पढ़ा करो, उसकी गलत तावील कर दी, कुरान की आयत की भी गलत तावील कर दी और कहा अनफुसना बियदिल्लाह, कुरान में है ना कि जब इंसान सो जाता है तो उसकी रूह कब्ज़ हो जाती है, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको ज़िंदा रखना होता है उसकी रूह को छोड़ देते हैं। तो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने उस आयत को अपनी दलील बनाते हुए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की गलत इंटरप्रटेशन करते हुए ये कह दिया कि देखें ये हमारा क्या कसूर है। तो ये बात गलत थी, इंसान होने के नाते उनसे होगी, हमारे दिल में कोई इस हवाले से रंज नहीं है, नऊज़ु बिल्लाह। अली रज़ी अल्लाह तआला उनसे हम राज़ी, अल्लाह राज़ी, हम भी राज़ी, उनसे नफ़रत करने वाला, उनसे बुग्ज़ रखने वाला तो मुनाफिक होता है, अहले हदीस तो खुजा वो तो मुसलमान ही नहीं होता, मुनाफिक होता है। तो बताने का मकसद यह है कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आहद मुबारक में आपके सामने एक गलत तावील की, इसके बावजूद भी आप सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला पर तान नहीं करते, इंसान होने के नाते गलती होगी ना उनसे। तो सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बहुत अरसा बाद एक हदीस जो उन तक पहुंची और जंगी हालत में पहुंची और उनके सामने उसको जांचने का कोई मेयार भी नहीं था उस वक़्त कि हो सकता है कि लड़ाई में कोई ऐसी बात किसी ने कर दी हो, तो सैयदना अली मुआविया रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने एक बात कह दी, उसको पकड़ कर कहा कि जनाब ये गलत तावील की इब्तिदा, गोया क़यामत तक जितनी गलत तावीलें होनी हैं वो सारी की सारी सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला की वजह से होनी, नऊज़ु बिल्लाह। तो अगर ये बात है तो फिर सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के बारे में भी नासबी कह सकते हैं कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने सबसे पहले गलत तावील की इब्तिदा की खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, इसलिए तो लोग गलत तावीलें कर रहे हैं, नऊज़ु बिल्लाह। तो ये कोई बातें करने वाली को अकल इन चीज़ों को तस्लीम करती है मिर्ज़ा साहब? फिर आप बार बार वही कहते हैं। और यहाँ आपने एक और जो ख़यानत की है वो ये है कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने जब ये तावील की तो आगे से सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने जवाब दिया। अली रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने क्या जवाब दिया कि देखो जी फिर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी हरफ आएगा कि आप अपनी जंगों में जो लेकर गए सहाबा इकराम को और सहाबा शहीद हो गए, तो गोया वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें शहीद किया था सहाबा को। फिर हजरत अली को भी गुस्सा आया जब बात पहुंची, हजरत अली ने कहा कि फिर मुआविया को कहो कि फिर हमजा का कातिल नबी अलैहिस्सलाम थे, ना लेके जाते तो ना हमजा कतल होता। तो ये एक बात सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला उनके जिम्मे आपने लगा दी। हम कहते हैं कि दुनिया जहान में इसकी एक सही सनद हमारे सामने पेश करें कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला की तावील सुनकर सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने आगे से ये जवाब दिया हो, कोई एक सही सनद मिर्ज़ा साहब, एक सही सनद इसकी पेश करें, वरना तौबा करें, अली रज़ी अल्लाह तआला पर यह बहतान है। अगर कोई सही सनद मिल जाती है तो ये बात साबित हो जाएगी और हम उसे तस्लीम करेंगे। आप पेश तो करें, हम तो अल्लाह के फजल करम से मानने वाले हैं, हम तो अपने शागिर्दों की मान लेते हैं, हमारे बड़े भी हमारी मान लेते थे, कोई दलील वाली बात होती थी, जिस तरह मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहिमहुल्लाह ताला कई बातों से मेरे नाचीज़ के कहने पे उन्होंने रुजू किया। उसकी एक वाज़े मिसाल सुनन अबी दाऊद की वो हदीस इमाम मुस्लिम युसल्लिमु अलैया इल्ला रद्दल्लाहु अलैया रूही फारुद्द अलैहि सलाम, तो शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह उसको ज़ईफ़ कहते थे। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह तहकीक की, अस-सुन्ना नंबर 15 में वो तहकीक शाया हुई कि उसका उन्वान ये था, वो जो मज़मून था मेरा कि रूह की वापसी और मसला हयातुन नबी, उसमें मैंने साबित किया कि ये जो औदे रूह वाली हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, ये हदीस हसन दर्जे की है, ये हदीस सही है, ज़ईफ़ नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मेरी तहकीक पढ़ने के बाद अपनी तहकीक से रुजू किया, अनवारुस सहीफ़ा से उस हदीस को निकाल दिया। तो एक बड़ा पन था उनका, एक बड़े मुहक्किक मुहद्दिसुल असर
और मेरे जैसे एक तालिब इल्म के कहने पे उन्होंने अपनी तहकीक बदल ली, क्योंकि बादलील बात थी। हम भी बदल लेते हैं, मिसाल के तौर पर हमारे उस्ताद भी बदल लेते हैं। शेख गुलाम मुस्तफा ज़हीर अमनपुरी हाफिज़हुल्लाह ताला मेरे उस्ताद गिरामी हैं। बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो मैंने तहकीक की तो मेरे सामने आई, मैंने उनके सामने पेश की कि ये हकीकत तो ऐसे है या सही मसला ऐसे है या इस हदीस का हुक्म ऐसे है, तो उन्होंने उस चीज़ को कबूल कर लिया। जिस तरह के सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के हवाले से कुछ रिवायात हैं, तो उनकी हमने तहकीक की। पहले शेख साहब उनको हसन कहते थे या सही कहते थे, उन्होंने रुजू कर लिया। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला वाली हदीस जो हमने पिछले लेक्चर में पेश की, हदीस हाउ अब के कुत्ते भौंकने वाली रिवायत, हमारे शागिर्द हाफिज़ बिलाल साहब ने उसकी तहकीक की। तहकीक करने के बाद उन्होंने बताया कि ये तो साबित नहीं है। पहले मैंने उसके बारे में इजमाली तौर पर पढ़ा था, इमाम अली बिन मदीनी रहमतुल्लाह अलैह का कौल, तो मैंने हाफिज़ साहब से कहा कि आप इसकी तहकीक करें। उन्होंने मुकम्मल तहकीक के बाद यही नतीजा निकाला कि इसका ज़ोफ ही राजे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने रजू किया, और सिर्फ मैंने नहीं रजू किया, शेख अमनपुरी हाफिज़हुल्लाह ताला ने भी रजू कर लिया कि बात तो दलील पर मबनी है, इसलिए हम रुजू करते हैं। तो असुन्ना में जिसको सही लिख दिया गया था, जिसको हसन लिख दिया गया था, आज उससे रुजू कर लिया गया दलील के बिना पर। हम तो रुजू करने वाले, आप इसकी एक सही सनद पेश करें सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, जो है जवाब है सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तावील का, कि फिर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन सहाबा को निकाला और वो शहीद हुए तो उन्हें माज़ल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कत्ल किया था। ये जो टुकड़ा है जो आपने बयान किया है सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला, इसकी कोई सही सनद आपके पास है? अगर नहीं है तो आपको अलल एलान रुजू करना पड़ेगा, आप इससे रुजू करें, हमें बताएं, आप कोई बात बताएं कि जनाब आपकी ये बात गलत थी, दलील ये है, हम उस पर रुजू करेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपका नाम लेकर रुजू करेंगे। लेकिन आप तो इस फील्ड के बंदे ही नहीं, आप क्या बताएँगे हमें? अगर किसी ने कभी कोई निशानदही की है, मिसाल के तौर पर सुन्ना में 49 था 54 नंबर जो शुमारा था उसमें सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के हवाले से एक रिवायत लिखी गई थी तारीख़ दिमश्क से, कि उनसे पूछा गया कि आप अली रज़ी अल्लाह तआला से इख्तलाफ़ कर रहे हैं तो क्या आप उन्हें खलीफा नहीं मानते? तो उन्होंने कहा नहीं, मेरा तो मुतालबा किसासे उस्मान का था, तो मेरा तो सिर्फ यही मुतालबा है, वरना मैं उनकी ना सहाबियत पर कोई शक करता, ना उनकी अफजलियत पर, ना उनकी खिलाफत पर मेरा कोई इख्तलाफ़ है। तो उसकी सनद भी हमने किसी साथी ने निशानदेही की, तो हाफिज़ बिलाल साहब से मैंने कहा, तो उन्होंने काफ़ी मतलब इस पर रिसर्च की और उसके बाद नतीजा यही निकाला कि इनकता का शुबा है उसमें, यानी यकीनी तौर पर यह नहीं कहा जा सकता कि ये सनद सही है। तो हमने उसको ज़ईफ़ तस्लीम कर लिया, हम मानते हैं कि वो रिवायत ज़ईफ़ है, अगरचे इजमाए उम्मत है उस पर, मतलब वो ज़ईफ़ रिवायत क्या, वो रिवायत अगर उस तरह की 10-100 रिवायतें सही भी हों तो इजमाए उम्मत उससे भी बड़ी चीज़ है। तो इजमाए उम्मत है इस बात पर कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला का इख्तलाफ सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला से खिलाफत या इक्तदार का नहीं था। तो अहले सुन्नत सारे के सारे कहते हैं उनका जो इख्तलाफ था वो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला से सिर्फ किसासे उस्मान से था, इसीलिए तो सारे उनको मुज्तहिद कहते हैं और एक अजर के मुस्तहिक मानते हैं। अगर वो माज़ल्लाह खिलाफत छीना चाहते थे नऊज़ु बिल्लाह, फिर तो वो बदनीयत हुए नऊज़ु बिल्लाह, और उस पर उन्हें अजर क्या, वो तो वईद के मुस्तहिक होंगे, तो ऐसा कतन नहीं है। तो हम तो मानने वाले हैं, अगर मिर्ज़ा साहब आप किसी चीज़ की निशानदही करें हमें खुशी होगी और हम बखुशी उस चीज़ को तस्लीम करेंगे, लेकिन आप भी तो मर्द बने, आप भी तो तहकीक पसंद बने ना, हक परस्त बने। जब आपको बताया जाता है कि ये बात गलत है तो आप उसको तस्लीम करें, ऐलान कर दें कि मेरी ये बात गलत साबित हो गई है, मैं उससे रुजू करता हूँ। और हम तो ये मुतालबा भी आपसे नहीं करते कि आप लिखें कि रुजू ड्यू टू हाफिज़ अबू याहिया नूरपुरी, अगरचे आप ये कहते हैं कितनी बेशर्मी की बात है। आपने मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बारे में कहा कि मेरी बात सुनकर मुफ्ती साहब ने रुजू किया, लेकिन कितनी शर्म की बात है कि उन्होंने ये नहीं बताया कि मैं मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर की वजह से रुजू कर रहा हूँ। और इतनी भी हया नहीं आई कि मैं ये बात करते हुए ये कह दूं कि मैंने इंजीनियर का क्लिप सुन के तौबा की है, क्योंकि पिछले क्लिप में तो तुमने नहीं माना हुआ था। तो मिर्ज़ा साहब आपने भी अपनी कई गलतियों से रुजू किया हमारी वजह से, कुरान करीम की आयात आपने ठीक की, कुरान करीम की आयात के तर्जमे आपने ठीक किए, और हत्ता के अपना जो मुहावरा था, जो शेर बनाया था सब ने मिलकर बड़ी मेहनत से, कि ना मैं वहाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मों किताबी। तो हमने बताया कि ये उर्दू के हवाले से भी मुहावरा गलत है, अल्लाह के बंदो अगर कहना है तो इल्मी किताबी कहो,
कि मैं हूँ मुस्लिम इल्मियों की ताबी, और फिर आपने उसकी तसहीह भी कर ली, और ये नहीं कहा कि मैंने किसके कहने पे की है, हालांकि ख़ुद आपके बकौल ये बेशर्मी वाली बात थी ना। मिर्ज़ा साहब, जो आप मुफ्ती तारिक मसूद साहब को कह रहे हैं कि उन्होंने मेरा नाम लिए बगैर चुपके से रुजू कर लिया, तो ये बेशर्मी वाली बात है। तो आपके नज़दीक तो ये बेशर्मी वाली बात हुई ना कि आपने हमारी बात सुनने के बाद चुप करके रुजू कर लिया, लेकिन हम आपको इस बात पे हार नहीं दिलाते। हम कहते हैं कि आप हक सुनकर हक परस्त बन जाएं, हक का इजहार कर दें, ऐलान कर दें, हमारा नाम ना लें। बिल्कुल हमें इस बात की तमा नहीं है अल्लाह के फजल व करम से, ना हमारा कभी इरादा है कि हमारी शोहरत हो या हमारी वाह वाह हो जाए। नहीं, अल्लाह की कसम ऐसी कोई बात नहीं है। आप हक को कबूल करें, जहां हक आ जाए उसको कबूल कर लें, हमारी यही कामयाबी है और हमारी सबसे बड़ी खुशी यही है। सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ बोलने का जवाज़ बनाने के लिए आप सैयदना अली रजी अल्लाह तआला का एक कौल पेश करते हैं। मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा में एक रिवायत है कि सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने बद्दुआ की सहाबा किराम के ख़िलाफ़, वो सहाबा किराम जो उनके ख़िलाफ़ थे, किसासे उस्मान का मुतालबा कर रहे थे, और वो इस चीज़ को तस्लीम नहीं कर रहे थे कि जब वो कह रहे थे कि जब तक किसासे उस्मान नहीं लिया जाता हम कोई भी बात आपकी सुनने के लिए तैयार नहीं हैं, हम आपकी बैत भी नहीं करेंगे उस वक़्त तक। तो अली रज़ी अल्लाह तआला, चूँकि जंग थी, हम तो कहते हैं कि जंग के अलावा भी सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला को बहुत बुरा भला कह दिया, बहुत बुरा भला। ऐसे अल्फाज हैं कि आज भी कोई दूसरे के बारे में कहे तो बहुत सख्त अल्फाज हैं, बहुत सख्त जरा भी है। सही बुखारी और सही मुस्लिम में वो हदीस मौजूद है, हम कई दफ़ा उसे पेश भी कर चुके हैं। इसलिए नहीं कि नऊज़ु बिल्लाह सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला की हम तोहीन चाहते हैं, सिर्फ़ मिर्ज़ा साहब को एक इल्ज़ामी जवाब देने के लिए कि अगर सहाबा इकराम का बाहमी इख्तलाफ़ वो इसलिए हमारे सामने आया कि हम उस पर तबसरे करें और नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह कहें, या फिर एक ग्रोह को जो है उसकी सपोर्ट करें और दूसरे ग्रोह के ख़िलाफ़ हो जाएं, अगर सहाबा किराम के इख्तलाफात इसलिए हैं तो फिर इन पर भी आप इसी तरह की डिस्कस करें कि सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने बग़ैर जंग के, बग़ैर लड़ाई के, किसी वजह से नहीं, एक मामला इख्तलाफ था, घर में हल हो सकता था, उमर रज़ी अल्लाह तआला के पास आ गए कि मेरे और इस झूठे, मेरे और इस सयाहकार, मेरे और इस खायन, मेरे और इस दगाबाज के दरमियान फ़ैसला कर दें। चार लफ्ज़ बड़े सख्त बोले सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने, लेकिन उससे आपने कभी कोई नतीजा नहीं निकाला। आपने नहीं कहा कि अब्बास की सुन्नत है अली रज़ी अल्लाह तआला को माज़ल्ला काज़िब झूठा कहना, आसिम सयाहकार कहना, गादिर दगाबाज कहना, और इसी तरह खायन कहना, ख़यानत करने वाला कहना। आपने कभी नहीं कहा कि यह अब्बास की सुन्नत है। लेकिन सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के बारे में जब आप का बात करते हैं तो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के अल्फाज पेश कर देते हैं कि यह अली की सुन्नत है। देखिए, लड़ाई में एक मामला हो गया, लड़ाई में जाने चली गई, तो ये तो एक छोटा मामला था। अली रज़ी अल्लाह तआला ने बद्दुआ की, ज़ाहिर है कि मुकाबले में थे, तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगी कि इन्हें पसपा कर दे, मुझे फ़तह दे दे। तो आपने ये बात पेश करके सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला और दीगर सहाबा किराम की तोहीन करने की कोशिश की, और ये साबित करने की कोशिश की कि ये बातें तो अली रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं उनके बारे में, तो हम क्यों ना कहें, या हम इस तरह की बात करते हैं तो आप हमें क्यों रोकते हैं, ये तो सहाबा की सुन्नत है, अली रज़ी अल्लाह तआला की सुन्नत है। तो हम आपको बता चुके हैं कि अली रज़ी अल्लाह तआला को बुरा भला कहना ये अब्बास की भी सुन्नत है। अगर सुन्नतें इस तरह बनती हैं ना, तो अब्बास की भी सुन्नत है, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी सुन्नत क्या है। सही बुखारी से जो हम किताबु तफ़सीर से पेश कर चुके हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ी अल्लाह तआला की एक गलत तावील की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ होकर चले गए, अपनी रान पर हाथ मारा आपने गुस्से से, आपने बात तक करना गवारा नहीं की, और आपने फरमाया कि वकानल इंसान अक्सर शहीन ज़्यादा लग, इंसान कितना कट हुज्जत है, कितना यानी हीला बाज है इंसान। तो क्या इसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत कहकर अली रज़ी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ ऐसे अल्फाज कहे जा सकते हैं। तो यहाँ एक बात और मैंने अर्ज़ करनी है कि आप जो कहते हैं ना सब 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 करते रहे, गाली गलोच उसका तर्जमा आप करते हैं, गाली गलोच करते रहे, सब के अल्फाज आते हैं बाज़ रिवायत, उनकी हकीकत भी हम बता चुके हैं कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने एक लफ्ज़ भी कभी सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ नहीं कहा, यानी बुरा भला गाली गलोच करना तो दूर की बात है, अली रज़ी अल्लाह तआला के बारे में कोई अदना सा लफ्ज़ भी ऐसा नहीं कहा जिससे उनकी शान में कोई तोहीन या तनकीस होती हो। अली रज़ी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला से एक लफ्ज़ भी साबित नहीं है। इसके बावजूद आप कहते हैं जी वो सब सब करते थे, सब करवाते थे,
और सब का माना जी गाली गलोच करते थे, गाली गलोच करवाते थे। यहाँ आप कहते हैं कि ये मुआविया की सुन्नत है, माजल्ला अली की सुन्नत ये है कि वो अपने दुश्मनों को भी माफ़ करते थे, और मुआविया की और आले उमैया की सुन्नत ये है कि वो बुरा भला कहते थे मेंबरों पर, नऊज़ु बिल्लाह। ये लानत लानत करना थे मुआविया दी जड़ा जारी करदा जड़ा वो तरीका है, और मैं इसको बिदत कहने में भी कोई आर महसूस नहीं करूंगा। साहबा पे लानत करना बिदत नहीं तो और कौन सी बिदत है, हराम कतई है किसी सहाबी के ऊपर, वो भी फौत हो चुका हो। आज मैं आपको बताता हूं कि आपके इस कुलिये के मुताबिक तो सैयदना अली रजी अल्लाह तआला सब करते थे। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने रिवायत आपने पेश की कि मौला अली ने अपनी फजर और ईशा की नमाज में कुनूत नाजला पढ़ी और अल्फाज ये थे, अल्लाहुम्मा अली का भी मुआविया व शियाही, ए अल्लाह मुआविया और उसके शिया को निमट ले, अमर बिन आस और उसके शिया के साथ निमट ले, और कैस और उसके शिया के साथ निमट ले। हालांकि यहाँ कैस नहीं था। आप रिवायत दोबारा पढ़ें मिर्ज़ा साहब और ख़ुद ही दुरुस्त कर लें, हम आपको क्या बताएं कि यहाँ लफ्ज़ कैस नहीं था। तो आपने ये अल्फाज पेश करके कहा कि अली रजी अल्लाह तआला ने चूँकि मुआविया रजी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ दुआ करते थे तो हम अगर कुछ कह लेते हैं तो कौन सा बुरा है। बताना हम ये चाहते हैं कि ये जो बददुआ होती है ना, ये सब होता है, सब बुरा भला कहना ये बददुआ है, बददुआ बुरा भला कहना है। ये सही बुखारी अगर आप पढ़ें ना, सही बुखारी में 2661 नंबर है, इसी तरह 4141 नंबर है, 4750 नंबर है और 4757 नंबर है। ये वाकया इफ़क है। सैयदा आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा पर जब बहतान लगा मुनाफिकीन की तरफ से, तो उस वक़्त सैयदना मिस्ता बिन असासा रजी अल्लाह तआला अन्हो भी उन मुनाफिकों की बातों में आ गए, तो उनकी ज़ुबान से भी कोई ऐसी बात निकल गई। मिस्ता रजी अल्लाह तआला अन्हो की वालिदा उम्मे मिस्ता सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के साथ बाहर जा रही थी, वो अचानक अपने कपड़े में ही उलझ कर गिरने लगीं, तो उनकी ज़ुबान से ये निकला कि ताइसा मिस्ता हूँ, मिस्ता बर्बाद हो जाए, मिस्ता तबाह हो जाए। ये बात उन्होंने जब कही तो सैयदा आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने आगे से जो जवाब दिया वो ये था कि बिसा माकुलती, बहुत बुरी बात आप कह रही हैं, अतसुबीन राजुलन शाहिद बदरन, एक बदरी से अभी को आप सब कर रही हैं, बुरा भला जिसका आप तर्जमा, गाली गलोच जिसका तर्जमा करते हैं, लानत जिसका तर्जमा मिर्ज़ा साहब आप करते हैं ना, वो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कह रही हैं कि बददुआ देना ये सब है, ये बुरा भला कहना है, बददुआ जो है वो सब है। वो कहती हैं कि क्या आप ऐसे शख्स को सब कर रही हैं जो बदर में हाज़िर हुआ है। तो इससे साबित ये हुआ हदीस से, सही बुखारी की हदीस से ये साबित हुआ कि किसी के खिलाफ बददुआ करना ये सब है, ये बुरा भला कहना है, खुद सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के बकौल। तो इस हवाले से तो सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फिर सब करते रहे, सैयदना मुआविया के खिलाफ भी, सैयदना अमर बिन आस के खिलाफ़ भी, सैयदना अबू मूसा अशरी रजी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ भी, और दूसरे सहाबा किराम के खिलाफ भी सैयदना अली सब करते रहे। तो आप फिर कहें कि ये अली की सुन्नत है सब करना, बुरा भला कहना, बददुआएं करना, ये अली की सुन्नत है, नऊज़ु बिल्लाह। देखिए ये एक ख़ास तनाजुर में मामलात हुए, एक जंग के मौके पर कुछ मामलात हुए, तो उनको आप इतना बढ़ा चढ़ा कर पेश करेंगे, तो फिर आम हालात में जो सैयदना अब्बास रजी अल्लाह तआला उन्होंने सैयदना अली के बारे में बातें कह दी, तो फिर वो तो बिलौला सुन्नत होनी चाहिए, उनको तो बिलौला दलील फिर नासबी बनाएंगे, तो फिर आपको तकलीफ़ होगी ना, हमें भी होगी। तो क्यों आप इस गुमराही का रास्ता खुद निकालते हैं? उधर आप कहते हैं जी चचा ने कह दिया, तो भतीजे चचा के ऐसे ही कह देता है कि आज कोई चचा अपने भतीजे को बगैर किसी वजह के झूठा, खायन, काजिब, आसिम, गादिर, सारा कुछ कह देगा, और वो भी जलील कदर लोगों की मौजूदगी में बड़े गुस्से से। ये बातें आप उनकी इस पर पर्दे डालने की कोशिश करते हैं, वो जो हो गया उसको तस्लीम करें और कहें रज़ी अल्लाह अन्हु व रज़वानहु, हम सबसे राज़ी हैं, बावजूद इसके सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये किया। और फिर आप कहते हैं कि सैयदना अब्बास ने तो एक दिन किया था, एक दिन कहा था, सारी ज़िंदगी तो नहीं कहा। आप बताएं कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ज़िंदगी में कभी एक दफ़ा भी कहा हो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ ऐसी कोई बात, उन्हें काज़िब कहा, उन्हें झूठा कहा हो, उन्हें खायन कहा हो, उन्हें दगाबाज कहा हो, काज़िब, आसिम, सियाहकार कहा हो उन्हें। तो सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिन्होंने सारी ज़िंदगी एक दफ़ा भी नहीं कहा ऐसी कोई बात, ऐसा कोई लफ्ज़ सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ख़िलाफ़ नहीं कहा, उनके ख़िलाफ़ तुम ऐसे बरसते रहते हो आप लोग। और सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिन्होंने सब सहाबा किराम के सामने बड़े गुस्से में ये सारी बातें की हैं,
तो उनके बारे में आप कहते हैं कि जज्बात में एक बात कह दी, तो हम भी कहते हैं कि जज्बात में अगर किसी सहाबी ने कह भी दिया है तो क्यों सर पे आसमान उठाते हो और उस पर लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हो, लोगों को उनके जज्बात से खेलने की कोशिश करते हो। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने सारी ज़िंदगी एक लफ्ज़ भी नहीं बोला सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ जो तोहीन व तनकीस पर मबनी हो। सैयदना अब्बास ने बोला है, सब सहाबा इकराम के सामने बोला है, उसको ये कह करके वो चचा ने बोला था जी तो क्या हुआ। तो यहाँ भाई भाई से तो ज़्यादा लड़ सकता है, ज़्यादा उनका इख्तलाफ हो सकता है, चचा तो फिर बड़ा हलीम तबा होता है ना। चचा जो है बाप की जगह है, बाप का भाई है, तो बाप वाला ऐसे बगैर वजह के अपने बेटे को इस तरह कह देता है। कोई वजह हुई ना, कोई मामला हुआ, कोई ज़्यादती सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला से हुई सैयदना अब्बास पर, इसलिए तो इतने बरंगेख्ता हो गए वो। तो हम कहते हैं कि रज़ी अल्लाह अन्हु व रज़ू अन्हु, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला इंसान होने के नाते जो गलती कोताही उनसे हुई अल्लाह ने माफ़ कर दी, तो हमें क्या हक़ है कि आज हम उसे लेकर उस पर तबसरे करें कि नऊज़ु बिल्लाह देखा चचा को कितना तंग किया, अस्तग़फिरुल्लाह। ये बातें जब आप करेंगे तो ज़ाहिर है कि इस तरह कोई नासबी करेगा तो ज़ाहिर है वो तो ही नहीं कर रहा होगा सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला की। और आप अगर इस तरह की बातें सैयदना मुआविया और दीगर सहाबा के बारे में कर रहे होंगे तो ज़ाहिर है ये तोहीन ही होगी। और फिर आपने यहाँ एक ख़यानत ये की कि अल्फाज अपनी तरफ से बढ़ा दिए। अब लोग तो ये समझ रहे हैं कि आप उस रिवायत का तर्जमा कर रहे हैं, मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा हदीस का नंबर बताकर आगे कह रहे हैं कि मौला अली ने अपनी फजर ईशा की नमाज में कुनूत नाजला पढ़ी और ये अल्फाज कहे और आगे कहा कि इनको तबाह बर्बाद कर दे अल्लाह, इनकी वजह से खिलाफत का निज़ाम बर्बाद हो रहा है। नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। ऐ अल्लाह मुआविया और उसके शिया को निपट ले, अमर इब्ने आस और उसके शिया के साथ निपट ले, कैस और अब्बा सलमा के शिया के साथ तू निपट ले, इनको तबाह बर्बाद करके इनकी वजह से खिलाफत का निज़ाम तबाह हो रहा है। ये सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने अल्फाज अगर कहे हैं तो मिर्ज़ा साहब आप पेश करें कि अल्लाह इनको तबाह बर्बाद कर दे, इनकी वजह से खिलाफत का निज़ाम बर्बाद हो रहा है। अगर सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने ये अल्फाज कहे हैं तो आप उनकी सही सनद पेश करें, और अगर ये अल्फाज नहीं कहे तो आप ऐलानिया तौर पर रुजू करें, तौबा करें, लोगों को बताएं कि ये अल्फाज मैंने अपनी तरफ से सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने की तरफ मंसूब कर दिए और उनके खाते में डाल दिए। नऊज़ु बिल्लाह। एक रिवायत मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा से 37,880 नंबर आप पेश करते हैं कि अली रज़ी अल्लाह तआला ने वो सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने से नाराज़ थे और उनके बारे में उनका दिल साफ़ नहीं था। बाकी जितने भी जंगे जमर और सिफीन में मारे गए सहाबा इकराम जो शहीद हो गए, चाहे किसी भी लश्कर में थे, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के लश्कर में थे या सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के लश्कर में थे, तो उनके बारे में सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि मुझे उम्मीद है ये तो सारे जन्नती हैं। यहाँ आपने अल्फाज बढ़ाए अपनी तरफ से, इस रिवायत में आपने कहा और जो मेरे मुखालिफिन हैं जिनको मुआविया ने मेरे खिलाफ़ वरगलाया, मैं उनके बारे में भी उम्मीद रखता हूं कि अल्लाह उनको भी माफ़ करेगा। उन बेचारों को तो पता नहीं था, वो तो बेचारे शहादत उस्मान के मसले में उनको इस्तेमाल किया गया। नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। जो मेरे मुखालफीन हैं जिनको मुआविया ने मेरे खिलाफ वरगलाया, मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूँ अल्लाह उनको भी माफ़ कर ही देगा। उन बेचारों को नहीं पता था, वो तो शहादत उस्मान के उस मसले में आके यूज़ किया गया इसको एज ए इशू। यहाँ भी ये अल्फाज आपने सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के खाते में अपनी तरफ से डाल दिए, ये तहरीफ करते हुए अपनी तरफ से इजाफा कर दिया इन अल्फाज का। हालांकि मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा में ये जो रिवायत उसमें ये अल्फाज कतन नहीं है कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया हो कि मुआविया ने वरगलाया इन सहाबा को या इन लोगों को जो यहाँ शहीद हो गए हैं, इनको इस्तेमाल कर लिया, इन बेचारों को पता ही नहीं था, ये तो किसासे उस्मान का मसला समझते रहे, हकीकत में तो खिलाफत या इक्तदार की लड़ाई मुआविया रज़ी अल्लाह तआला लड़ रहे थे। नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। आपके ऊपर लाजम है मिर्ज़ा साहब की अल्फाज हदीस से पेश करें या ऐलानिया तौर पर तौबा और रुजू करें कि मैंने ये अल्फाज अपनी तरफ से हदीस का तर्जमा करते हुए या हदीस सुनाते हुए डाले थे। और यहाँ हम पहले भी वजाहत कर चुके हैं कि ये रिवायत ज़ईफ़ है, यजीद बिन अलासम का सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला से समा नहीं है। हाफ़ ज़ाबी रहमतुल्लाह अलैह ने भी लिखा है सीर व आलाम नुबला जिल्द 4 सफ़ा 517 में कि वलम तसिह रिवायतुहु अन अलीयन, अली रज़ी अल्लाह तआला ने से यजीद बिन अलअसम की रिवायत सही नहीं है, मुनक़ते है। हाफ़िज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया अलबिदाया व नहाया जिल 2 सफ़ा 259 में कि यजीद बिन अलअसम में लम युद्रिक अलीयन, यजीद बिन असम सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने को नहीं पा सके, उनसे रिवायत नहीं सुन सके। तो एक मुनक़ते रिवायत आप पेश करके और उसमें भी अपनी तरफ से अल्फाज घुसेड़ के जो कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने कतन नहीं कहे, और जब आप लोगों को हम बता रहे हैं ना
तो लोग जब सुनेंगे तो उन्हें पता चलेगा कितनी बड़ी ख्यानत आपने की कि सैयदना अली रजी अल्लाह तआला के बकौल सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला को बददियानत साबित करने की कोशिश की आपने। नऊज़ु बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। मिर्ज़ा साहब, आपको ये ही मालूम नहीं कि मुशाजरात क्या है, मुशाजरात सहाबा का क्या मतलब है? सहाबा किराम का किसी शरी मसले में किसी दूसरे सहाबी की राय को छोड़ देना या कहना कि उनकी राय गलत है, ये मुशाजरात सहाबा नहीं है। मुशाजरात सहाबा तो लड़ाई झगड़े हैं, ऐसे जो सियासी इख्तलाफात जिस तरह सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान, तलहा व ज़ुबैर और सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान, सैयदना मुआविया, सैयदना अमर बिन आस, सैयदना मुग़ीरा बिन शोबा और दीगर सहाबा के सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जो इख्तलाफात जंग जमल और सिफीन वगैरह में हुए, इन्हें मुशाजरात कहा जाता है। मिसाल मिर्ज़ा साहब पेश करते हैं कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मैं हज तमत्तो के हवाले से अपने बाप की बात नहीं मानता, मेरे बाप की बात मानी जाएगी या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात मानी जाएगी। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने अपने बाप से मुखालफत कर ली, तो उसको किसी ने नहीं कहा कि ये मुशाजरात सहाबा डिस्कस हुए? तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने अपने बाप से मुखालफत कर ली, तो इसको किसी ने नहीं कहा ये कोई जनाब मुशाजरात सहाबा डिस्कस हो गए? मिर्ज़ा साहब, आपको मुशाजरात सहाबा की तारीफ ही नहीं आती, ये मुशाजरात सहाबा का मसला ही नहीं। उम्मत में से किसी ने कहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के खिलाफ अगर किसी की बात इज्तिहादी तौर पर किसी ने कही और वो सही नहीं थी तो उसको रद्द कर देना ये मुशाजरात सहाबा है? इसको तो मुशाजरात सहाबा कहते ही नहीं मिर्ज़ा साहब। मुशाजरात सहाबा तो सहाबा किराम के बाहमी सियासी इख्तलाफात को कहते हैं जिसमें लड़ाई झगड़े हो गए और बात आगे तक चली गई, उसको कहते हैं मुशाजरात सहाबा। सहाबा कराम का एक दूसरे से अगर यही बात करना मुशाजरात सहाबा हो तो फिर तो मुशाजरात सहाबा बड़े हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक से किसी ने इख्तलाफ किया तो मुशाजरात सहाबा, और सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने इख्तलाफ किया तो मुशाजरात सहाबा। इल्मी मसले में मिसाल के तौर पर सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अगर वो लोगों को ज़िंदा जला दिया तो सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो हदीस पेश की, तो ये मुशाजरात सहाबा तो नहीं है मिर्ज़ा साहब। मुशाजरात सहाबा तो सियासी इख्तलाफात हैं जिनकी वजह से मामलात लड़ाई झगड़े तक पहुँचे, उन्हें मुशाजरात सहाबा कहते हैं। आपको मुशाजरात सहाबा की तारीफ ही नहीं आती, तो आप कहते हैं कि ये हदीस अहले हदीस भी बयान करते हैं अपने मेंबरों पर। सुन्नत को इस्टेब्लिश करना, तो सुन्नत सिर्फ हज़रत उमर पर इस्टेब्लिश नहीं हुई ना, अहले सिफीन और नहरवान और जंग जमल वालों पर भी इस्टेब्लिश होगी ना। और ये अहले हदीस बयान भी करते हैं अक्सर अपने मेंबरों पर जिस सुन्नत को इस्टेब्लिश करना है, तो सुन्नत सिर्फ हज़रत उमर पर तो इस्टेब्लिश नहीं होनी ना, अहले सिफीन नहरवान और जमल वालों पर भी तो इस्टेब्लिश होनी है। यानी आपके कहने का मकसद है कि अगर इब्ने उमर अपने वालिद उमर रज़ी अल्लाह तआला की मुखालफत कर सकते हैं और ये मुशाजरात सहाबा है, तो फिर बाकी भी तो हो सकता है। जंग जमल और सिफीन वालों के बारे में हम जो कहते हैं तो हम भी तो सही कहते हैं। मिर्ज़ा साहब, यहाँ बहुत बड़ा आप हाथ कर रहे हैं उम्मत के साथ, मुसलमानों को बहुत ज़्यादा धोखा देने की आप कोशिश कर रहे हैं। हम आपसे पूछते हैं कि चलो यही बात हम आपकी मान लेते हैं, सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुखालफत उनके बेटे इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कर दी, कहा कि ये बात मेरे वालिद की दुरुस्त नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब ये साबित है तो हम इसको तस्लीम ही करेंगे और इसको सही समझेंगे और रोकने वाली बात ये मुनासिब नहीं। अगर आपके नज़दीक जंग जमल नहरवान और सिफीन वगैरह का मामला इसी तरह था, तो फिर आप भी कहें कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक इज्तिहादी गलती होगी, हम उसको तस्लीम नहीं करते, बस इतनी बात कह दें। और अगर आप सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के बारे में कहें कि उन्होंने सुन्नत को बदल दिया, उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया, उन्होंने दीन का नुकसान कर दिया, तो फिर यही अल्फाज आप सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला के बारे में कहते हैं भला? अगर सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला के वाक़े को मुशाजरात सहाबा को डिस्कस करने और उस पर गंदे तबसरे करने और सहाबा किराम के ख़िलाफ़ ज़ुबान दराज करने को दलील आप बना रहे हैं, तो फिर आपको चाहिए कि सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर भी आप ज़ुबान चलाएं। फिर आप कहें कि उमर रज़ी अल्लाह तआला को किसने हक दिया था कि वो ऐसा करते, उमर रज़ी अल्लाह तआला ने सुन्नत की मुखालफत शुरू कर दी, नऊज़ु बिल्लाह। फिर ऐसे कहें ना आप, अच्छी तरह राफजी बन जाए, ये नीम राफजियत आप छोड़ दें ना, तकियाबाजी छोड़ें और अच्छी तरह कर दें, या फिर इससे भी रुजू करें, तौबा कर लें। अगर सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बात ना मानना, एहतराम के साथ, अदब के साथ, उनका एहतराम अपनी जगह, उनका अदब अपनी जगह, वो खलीफा राशिद भी हैं, सहाबी रसूल भी हैं, उनके फ़ज़ाइल भी हैं, उनका एहतराम, उनका मकाम सब कुछ है, बावजूद इसके कि उनकी बात नहीं मानी जा रही, तो
तो इसी तरह आप सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला के बारे में कर लें, उनके बारे में कभी ये बात ना कहें कि उन्होंने सुन्नत को बदल दिया, उन्होंने जनाब दीन का नुकसान कर दिया, उन्होंने ये कर दिया वो कर दिया, कुछ ना कहें। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला की तरह ही जिस तरह अदब व एहतराम उनका कायम है उनका भी रखें। फिर ये कहने की ज़रूरत क्या है कि उन्होंने दीन का बेड़ा गर्क कर दिया, नऊज़ु बिल्लाह। फिर उमर रजी अल्लाह तआला के बारे में भी आप कहें कि उन्होंने दीन का बेड़ा गर्क कर दिया, नऊज़ु बिल्लाह, ये क्या मुनाफ़क़त हुई? मिसालें आप, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि कितनी बड़ी दोगली पॉलिसी है आप में। मिसालें आदम अलैहिस्सलाम की देते हैं कि कुरान ने उनकी गलती बयान की है, तो क्या आदम अलैहिस्सलाम के बारे में दिल में रंज रखते हैं आप कि उन्होंने क्यों अल्लाह की नाफरमानी कर दी? नहीं रखते ना, बावजूद इसके कि उनसे गलती हुई और बहुत बड़ी गलती हुई, अल्लाह ने जन्नत से निकाल दिया, तंबीह कर दी, सारा कुछ हो गया, लेकिन आपने कभी उनके ख़िलाफ़ दिल में भी मैल नहीं रखी और ज़ुबानी तौर पर भी कोई ऐसी बात नहीं की। उनका अदब एहतराम फ़र्ज़ है। तो क्या आप सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना मुग़ीरा बिन शोबा, सैयदना उमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में इसी तरह अपने दिल में अदब एहतराम रखते हैं? क्या आपके दिल में कोई मैल उनके लिए नहीं है? खुद आप इकरार करते हैं हमारे दिल में रंज है। तो रज़ी अल्लाह अन्हु भी दुआए मग़फ़िरत है, अल्लाह उनसे राजी हो। लिहाजा हजरत अमीर माविया रदी अल्लाह तआला अन्हु, या हजरत मुग़ीरा इब्ने शोबा रदी अल्लाह तआला अन्हु, या हजरत अमर इब्ने आस रदी अल्लाह तआला अन्हु, जिनसे मौला अली को बड़ी तकलीफें पहुंची और उनकी वजह से हमारे दिल भी जख्मी है, काश वो हजरत अली के साथ ऐसा ना करते, आज उम्मत में ये तफरीक ना होती। तो फिर मिसालें आदम अलैहिस्सलाम की क्यों देते हैं जी? क्यों दोगली पॉलिसी अपनाते हैं और इधर सैयदना उमर की मिसाल देकर उसको फिट कर रहे हैं जंगे जमर और सिफीन पर? अगर जंगे जमर और सिफीन वालों का मामला सैयदना उमर वाला है तो फिर उधर भी अदब व एहतराम पूरा का पूरा रखें। फिर उनके बारे में कहते हैं मेरी जुबान ना खुलवाओ, नऊज़ु बिल्लाह। उन्होंने कहा जी हज़रत मुआविया की शान में भी कोई हदीस बयान करें, तो उन्होंने पहले मेरे लिए गल की थी कि यार मेरी जुबान बंद रहने दो। आपको खुदा का खौफ नहीं आता? किस तरह आप लोगों को गुमराह कर रहे हैं। इंशाल्लाह आप लोग, आपकी इन सारी जो मुगालता बाजियाँ हैं उनसे निकल रहे हैं अल्लाह के फजल व करम से। एक और शैतानी वसवसा जो मिर्ज़ा साहब आप देते हैं, वो हदीस सही बुखारी और मुस्लिम में, सही बुखारी में 6788 नंबर और सही मुस्लिम में 4410 नंबर रिवायत आप पेश करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम को एक फ़ातिमा नामी औरत की चोरी का मुकदमा पेश हुआ और सिफारिश की गई, तो इससे ये बात पता चली कि दीन इस्टेब्लिश करने में ये नहीं देखना कि फ़ातिमा कौन है, जन्नती औरतों की सरदार है और नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि ये गलती अगर कोई भी करे तो उसकी पकड़ होगी, तो पकड़ फिर किसी की भी हो सकती है। इससे बात पता चली कि दीन इस्टेब्लिश करने में आपने ये नहीं देखना फातिमा कौन है, जन्नती औरतों की सरदार है, बुखारी मुस्लिम में हदीस है, और नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं अगर ये भी गलती करे इसकी भी पकड़ होगी, तो फिर पकड़ किसी की भी हो सकती है। इन टॉपिक्स को डिस्कस करते हुए बाज़ का शैतान आपको वसवसा दिलाएगा, मैं अब यही लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ, बुरा ना कहो गाली ना दो, इसका मतलब कुछ और है, गलती हाईलाइट करना नहीं। बताना ये चाहते हैं मिर्ज़ा साहेब कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर मेरी बेटी फातिमा चोरी करती तो उसका हाथ भी काट दिया जाता, तो ये चूँकि सब के लिए कानून बराबर है, चूँकि हाथ काटना सब के लिए बराबर था, अगर नबी करीम सल्लम की बेटी भी चोरी करती उसका हाथ भी काटा जाता, तो अगर बाद वालों पर तान किया जाता है किसी गलती से तो सहाबा इकराम पर भी होना चाहिए तान। यही दलील बनाते हैं ना आप, और ये कहते हैं कि ये शैतानी वसवसा है अहले सुन्नत के दिमाग में कि सहाबा इकराम की गलती जो है ना इस तरह उसको डिस्कस नहीं करना और उस पर तबसरे नहीं करने। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मेरी बेटी भी चोरी करे तो उसका हाथ भी काटा जाए, चलो जी आपकी बात मान लेते हैं, इस हदीस से अगर ये साबित होता है कि सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु से अगर कोई इज्तिहादी गलती हो तो उनसे कहा जाए कि उन्होंने दीन का बेड़ा गर्क कर दिया, दीन बर्बाद कर दिया, उन्होंने हमारे दिल में रंज है जी उनके बारे में, अगर ये कहना दुरुस्त है तो यही हदीस जो सैयदा फ़ातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर चोरी करती तो हाथ काट दिया जाता, तो अगर वो हदीस सुनकर नाराज़ हो जाए तो फिर आप क्या करेंगे? ये हदीस तो सबसे पहले आपको सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर ही फिट करना होगी ना। सही बुखारी और सही मुस्लिम से हम पेश कर चुके हैं कि सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वरासत का मुतालबा किया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आगे से हदीस सुनाई, बुखारी और मुस्लिम में ये वाक़या बड़ी तफसील के साथ मौजूद है, दीगर किताबों में भी मौजूद है कि इन्ना ला नूरस मा तरकना सदका, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा कर गए हैं कि हमारा छोड़ा हुआ अंबिया का छोड़ा हुआ माल सदका होता है, वो वारिसों की वरासत नहीं बनता। अब हदीस सुनाई सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने,
लेकिन सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा इंसानी तकाजे की बिना पर नाराज़ हो गई। हदीस सुनने के बावजूद भी नाराज़ होगी रजी अल्लाह तआला अन्हा, हम भी उनसे राज़ी हैं, अल्लाह भी राज़ी है, हमें कोई हक़ नहीं कि हम इस मामले में कहें जी क्यों नाराज़ हो गई जी, दीन का बेड़ा गर्क कर दिया जी। एक पूरा ग्रोह खड़ा हो गया जो इस विरासत के मामले को लेकर ताकि आमद अबू बकर उमर को गालियाँ देता है, नऊज़ु बिल्लाह। हम ये नहीं कहते, क्यों कहें हम? यही बात आपसे हम कह रहे हैं कि अगर सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ये हदीस कि फ़ातिमा अगर चोरी करती तो उनका हाथ भी काट दिया जाता, अगर ये दलील है सहाबा किराम पर ज़ुबान दराजी करने की कि गलती जिसने भी की, आप तो कहते हैं कि बाद वाले जो छोटे मुजरिम हैं सहाबा बड़े मुजरिम हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जिन्होंने हदीसें खुद सुनी और बाद में उनकी मुखालफत कर दी तो ये बड़े मुजरिम हैं, आप ये कहते हैं ना। बल्कि अगर आप मुझसे पूछे ना तो जिसने नबी की सोहबत की हुई है उसका जुर्म बड़ा है, उसको आप बेनिफिट ऑफ डाउट नहीं दे सकते। आज के दौर तक तो दीन भी कई वास्तों से लोगों के पास, जो कोई शिया था शिया के घर दीन और तरह पहुंचा, सुनियों का और तरह पहुंचा, तो इनको बेनिफिट ऑफ डाउट फिर भी मिल सकता है अगर आप कंपेयर करें, उस जमाने में लोगों को नहीं दिया जा सकता। फिट करें ना अपना सारा जो इस्तदलाल, अपनी सारी मंतिक इस हदीस पर कि सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो की तरफ से हदीस सुनाए जाने के बाद भी उनसे नाराजगी इख्तियार कर ली। 6 महीने जिंदा रहीं, 6 महीने कलाम नहीं की सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो से, नाराज़ रहीं। इसी हालत में वफात हो गई। और फिर सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी चूँकि सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के तरफदार थे उस वक्त तक, उनके जहन में भी कुछ बातें थी सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से, तो वो भी 6 महीने बैत नहीं करने गए। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की बैत नहीं की उन्होंने। और फिर उन्होंने बाद में जब सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा फौत हुई हैं तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को इतला भी नहीं दी, रात को रातों रात ही दफन कर दिया सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा को। तो ये जो मामला है इसको आप कैसे डिस्कस करेंगे? अगर सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला से कोई गलती इज्तिहादन हुई है उसको तो आप कहते हैं दीन का बेड़ा गर्क हो गया, और हम क्यों ना बोलें जी? आप कहते हैं हम क्यों ना बोलें जी, तो यहाँ बोलो ना जी, सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ आप क्या बोलेंगे? बने ना पूरे पूरे नासबी भी बन जाएं, आप राफजी तो बन रहे हैं आप, अल्लाह तबारक व तआला आपको हिदायत दे, आप नासबी भी बन जाएं पूरा पूरा, फिर दोगली पलीसी छोड़ देना, ये क्या तरीका हुआ कि गलती अहले बैत से हो तो आप बयान ही ना करें? यही तो बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी कि ये तो बेइंसाफ़ी है ना, ये तो नाइंसाफ़ी है, मुआशरे ऐसे नहीं चलते होते कि अगर आपका पसंदीदा कोई बंदा चोरी करे तो आप उसका हाथ ना काटें, यही बना था ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। तो आप अहले बैत का दम, हम भी अहले बैत के मुहिब हैं अल्हम्दुलिल्लाह और सच्चे मुहिब हैं, आपको बता रहे हैं कि आप अहले बैत करते हैं ना, अहले बैत से मोहब्बत का दम भरते हैं, उनकी गलती आती तो आप चुप कर जाते, उनके बारे में ऐसी कोई बात मनफी कमेंट्स नहीं करते जो सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला और दीगर के बारे में करते हैं, क्यों? अगर यही हदीस आपकी दलील है कि फ़ातिमा बिनते मोहम्मद चोरी करती तो उनका हाथ काटा जाता, लिहाजा सहाबा किराम गलती करेंगे तो उनको भी बुरा भला कहा जाएगा, उनके खिलाफ भी ज़ुबान चलाई जाएगी, तो अगर चलानी है तो फिर अच्छी तरह चलाएं ना, आप फिर वैसे ही फारिग हो जाएं, अहले सुन्नत का जो नाम थोड़ा बहुत है वो भी छोड़ दें, राफजी भी बन जाए नासबी भी बन जाए, राफजी तो बन रहे हैं नासबी भी बन जाए, आप कहें कि सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह हदीस सुनकर जनाब नाराज़ हो गई, ये कौन सा तरीका है जी? और फिर आप कहें कि सबसे पहले जो हदीस सुनकर नाराज़ होने का जो मामला है वो सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने शुरू किया, नऊज़ु बिल्लाह। जब आप कहेंगे कि सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सबसे पहले गलत तवील की इब्तिदा की झूठ की बिना पर आप कहेंगे, तो फिर कोई नासबी उठेगा ना जालिम, वो यही बात आपके मुँह पर मारेगा और आपको इल्मुल कलाम और फक्की का जवाब देगा कि सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने सबसे पहले हदीस सुनकर नाराज़ होने की सुन्नत जारी की। फिर आप क्या जवाब देंगे? सवाए इसके आपके पास कोई जवाब नहीं है कि रजी अल्लाह तआला अन्हा जब अल्लाह उनसे राज़ी हो गया हम भी राज़ी हो गए, हमें कोई हक़ नहीं कि सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के ख़िलाफ़, सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के ख़िलाफ़, सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के ख़िलाफ़, सैयदना अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के ख़िलाफ़ और किसी भी सहाबी के ख़िलाफ़ हम ज़ुबान दराज़ी करें। हम उनसे राज़ी हैं, जो भी उनसे हुआ इंसान होने के नाते अल्लाह तबारक व तआला ने उनको माफ़ कर दिया, रजी अल्लाह अन्हुम व रदू अन्हु। और हम तो सहाबी अहले सुन्नत व सहाबी की तारीफ़ ही ये करते हैं कि जिस शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत ईमान की हालत में की हो वो माता अलल ईमान, और ईमान की हालत में ही उसकी मौत हो गई हो, जिसकी मौत ईमान की हालत में हो उस पर इस तरह की बातें करते हैं कि हमारे दिल में मैल है उसके लिए, हमारे दिल में रंज है।
आज कोई शख्स अगर हमारे नज़दीक निशानियां मालूम हो रही हों, कलमा पढ़ता हुआ फौत हो जाए, मोहे तोहिद परस्त हो, सुन्नत का आमिल हो, तो उसके बारे में भी हम कहते हैं कि जो कलमा पढ़ता मरया जी, उसके बारे में हमारे दिल में जो बातें होती हैं वो भी निकल जाती हैं, ज़िंदगी में जो उसने गलतियां की होती हैं सरीहन वो भी निकल जाती हैं, और सहाबा कराम की जो इज्तिहादी गलतियां हैं उनको लेकर आप उनके बारे में दिल में रंज आज भी रखे हुए हैं, जबकि उम्मत का इजमाई फैसला है कि वमा ताला ईमान सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला और दीगर सब सहाबा कराम अहले बैत सब उनकी जो वफात है वो ईमान पर हुई है। तो उसके बाद भी आपके नाराज़ रहने की और आपके दिल में रंज रखने की और इस तरह की बातें करने की गुंजाइश है कि उन्होंने दीन का बेड़ा गर्क कर दिया। अगर आप बातें ऐसी करेंगे तो फिर इल्ज़ामी तौर पर आपको लोग जवाब देंगे ना फक्की के तौर पर कि अगर आप ये हदीस पेश करते हैं कि अगर चोर का हाथ काटना है तो फिर फातिमा बिनते मोहम्मद का भी काटा जाएगा, तो फिर अगर तान करनी है हदीस को छोड़ने पर किसी पर, जिस तरह सैयदना मुआविया पर आप तान करते जी हदीस सुनकर गलत तावील कर ली, तो सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा पर भी आपको तान करनी पड़ेगी नऊज़ु बिल्लाह, और फिर और गुमराही में आप चले जाएंगे। तो इसलिए आप सारी बातें छोड़ दें, सब सहाबा इकराम सब अहले बैत का अदब और एहतराम अपने दिल में रखें, जो उनसे गलतियाँ हुई रजी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु उनको इस तरह डिस्कस ना करें कि उनके बारे में मनफी तासुरात लोगों के दिलों में जाएँ और आपकी ज़ुबान से मनफी कमेंट्स निकलें। फिर आपने वही हट धर्मी की बिना पर वही रिवायत पेश कर दी कि जनाब 60 साल तक मेंबरों पर लानत होती रही, 60 साल तक, तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने आकर इस बिदत को ख़त्म किया। हम पहले बता चुके हैं कि ये झूठी रिवायत है, दुनिया में इसकी कोई सनद नहीं। एक सनद है वो तबक़ात इबन साद में है, और आपने क्या किया, तबक़ात इबन साद का हवाला ही नहीं दिया जहाँ उसकी सनद लिखी हुई थी ना, और हवाला तो वहाँ का देना चाहिए था जहाँ सनद लिखी हुई है, वहाँ से स्किप कर दिया, उसका हवाला नहीं दिया, तारीखुल खुलाफा सियुती का हवाला दे दिया, तो वहाँ उसकी सनद ही कोई नहीं। जहाँ सनद मौजूद है अबू मिखनफ लूत बिन याहिया राफजी, झूठा दज्जाल दुश्मन सहाबा मौजूद है, उसकी रिवायतें शौक़ से आप उनको अपना दीन ईमान बनाएं। पेश कर चुके हैं हम अल्लाह के फजल व करम से कि मेम्बरों पर लानत जो 60 साल वाली जो रिवायत है ये ज़यीफ़ है और आप उसको सही साबित नहीं कर सकते, तो अल्लाह के लिए इसे रुजू करें एलानिया तौर पर। और तारीखुल खुलाफा से मुझे ये याद आया, आप लोगों को मशवरा दे रहे हैं कि तारीखुल खुलाफा जो अलामा सियुती की है उसमें जनाब सारे हालात मौजूद हैं अलामा सियुती रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी तक जितने भी हुक्मरान आए सब के हालात उन्होंने बयान किए, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला से लेकर अपने दौर तक जितने भी हुक्मरान थे सब के हालात बयान किए। और उस किताब का नाम क्या है, तारीखुल खुलाफा, तारीखुल खुलाफा। इसका मतलब मिर्ज़ा साहब आपको भी होश करनी चाहिए थी कि लोगों को आप किताब का नाम बता रहे हैं उस पर गौर ही नहीं कर रहे। तो अलामा सियुती रहमतुल्लाह अलैह ने भी सबको खुलाफा कहा, हालांकि खिलाफत 30 साल बाद ख़त्म हो गई थी ना, उसके बावजूद भी बाद में जो लोग आए हैं हुक्मरान को खुलाफा कहा गया। तो सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला को खलीफा कहना आपको क्यों बुरा लगता है, और अगर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह आपके नज़दीक अच्छे खलीफा हैं तो मुआविया रज़ी अल्लाह तआला तो बहुत अच्छे होने चाहिए ना, तो आप क्यों नहीं इन बातों को समझते। अल्लाह तबारक व तआला आपको हिदायत नसीब फरमाए। इसी तरह एक रिवायत मिर्ज़ा साहब आप सुनन नसाई से पेश करते हैं, 3009 नंबर रिवायत, सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ कि उन्होंने जनाब तलबिया पढ़ने से रोक दिया था सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के बूज़ की वजह से। और ये आपके पास बड़ी एक बड़ी अहम दलील है कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो वो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला से बूज़ रखते थे। तो लोगों ने बताया कि लोग हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के डर की वजह से जो है वो तलबिया बुलंद नहीं कर रहे, बूज़े मुआविया की वजह से नहीं, हुब्बे मुआविया की वजह से, क्योंकि उन्होंने पाबंदी लगाई है कि तलबिया कोई बुलंद नहीं करेगा। क्यों लगाई थी पाबंदी, वो अगले अल्फाज सुन लें, इन्होंने नबी की सुन्नत को अली के बुक्स में छोड़ दिया। हम आपको बता चुके हैं बहुत अरसा पहले कि यह रिवायत ज़ईफ़ है, खालिद बिन मखलद अल-क़तवानी जो इस हदीस को बयान करने वाला है उसकी सिर्फ अहले मदीना से जो रिवायत हैं वो सही होती हैं, और हम अल्हम्दुलिल्लाह मुदल्लल तौर पर इस पर लिख भी चुके हैं। ये एक मजहूल से बंदे ने एतराज़ किया था मुहद्दिस फोरम पर मेरी कुछ बातों पर, तो वहाँ जवाब दिया हाफिज़ मोहम्मद बिलाल साहब हाफिज़हुल्लाह ताला हमारे जो शागिर्द हैं उन्होंने, तो बड़ा इल्मी और मुदल्लल और बड़ा तफसीली जवाब दिया है। उसका उन्वान उन्होंने लिख रखा था कि सूरज को चिराग दिखाने की नाकाम कोशिश, तो वो मज़मून आप पढ़ सकते हैं, उसमें सारी तफसील मौजूद है कि खालिद बिन मखलद अल-क़तवानी
इस पर मतलब तौसीक के अकवाल पेश किए जाना कि यह सीका है सीका है, तो हम भी मानते हैं सीका है, लेकिन इसकी जो रिवायात अहले मदीना के अलावा हैं वो मुहद्दिसीन ने उनको रिजेक्ट किया है तो वो ज़ईफ़ है। इस जरा का कोई इल्मी जवाब है तो आपको देना चाहिए, और अगर इल्मी जवाब नहीं है तो आप मान लें कि ये रिवायत ज़ईफ़ है। क्यों अड़े हुए हैं आप हक़ परस्त होने का दावा करते हैं, आप कहते हैं कि मैं हक़ को कबूल करता हूँ। कौन सा हक़ आप कबूल करते हैं? हमने तो आपको सैकड़ों बातें बताई हैं जो आपकी फाश गलतियाँ हैं, और दलील के साथ आपकी गलती को वाजे की है। आपने किसी एक भी गलती को तस्लीम नहीं किया अभी तक, एक दो बातों से आपने रुजू किया चुपके से, लेकिन ये जो रिवायात आपको बता रहे हैं सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के हवाले से, जो आपने ज़ईफ़ रिवायात पेश की हैं और उनसे एक गलत मुकदमा जो है वो खड़ा करने की कोशिश की, आपको बताया कि ये रिवायत ज़ईफ़ है, तो आप इसका कोई इल्मी जवाब दें अगर आपके पास है। अगर नहीं है तो अल्लाह के लिए आप रुजू करें, ऐलान कर दें कि ये रिवायत ज़ईफ़ थी, मेरा इसको सही कहना सही नहीं था। अब आप पेश करें जी शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह को मैंने फ़ोन किया तो उन्होंने कहा सही है, और भाई हमने कब कहा कि उन्होंने सही नहीं कहा? असल मसला तो यह है कि जब दलील आ जाए, शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह ज़िंदा होते तो दलील देकर रुजू करते, जिस तरह हमने पहले भी बताया है कि मैंने दलील दी उन्हें तो उन्होंने रुजू कर लिया, ये भी दलील थी। अब वो अल्लाह के पास चले गए हैं, उनके पास रुजू करने का कोई मौका नहीं, उनका इज्तिहादी मसला था, इज्तिहादी तौर पर उन्होंने सही कहा, अल्लाह उन्हें एक अजर कम अज़ कम ज़रूर देगा इस पर कि इज्तिहादी ख़ता पर भी एक अजर मिलता है। आपके पास कोई बहाना नहीं होगा, आप पर हुज्जत तमाम हो चुकी है, आपको बताया जा चुका है मुहद्दिसीन के हवाले से और उसूल हदीस के हवाले से कि इस रावी की रिवायतें सिर्फ अहले मदीना से कबूल हैं, फिर भी आप डटे हुए हैं और आप अड़े हुए हैं, इसका कोई इल्मी जवाब आप नहीं दे सके, सवाए इसके कि आप बार बार यही कहते हैं कि शेख ज़ुबैर साहब ने इसको सही कहा था। हम भी कहते हैं सही कहा था, ये उनकी इल्मी खता है, हम बादलील एक बात कर रहे हैं, खुद आप कहते हैं कि दलील की बात मानी जाएगी दलील, और आप खुद कहते हैं कि मैं शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह से कई जगह इख्तलाफ करता हूँ, कहा है ना आपने? अगर आप इख्तलाफ करते हैं किस बिना पर इख्तलाफ करते हैं? सिर्फ सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के हवाले से इख्तलाफ करते हैं, जहाँ वो दिफा करें आप कहते हैं मैं इख्तलाफ करता हूँ, और जहाँ इल्मी बात होती है एक इल्मी दलील के साथ हमने शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह की खता को वाज़े किया तो आप उसको मानने के लिए तैयार ही नहीं, ये कौन सी हक़ परस्ती है? और फिर एक बहुत बड़ा शैतानी वसवसा आप लोगों के जहनों में ये डालने की कोशिश करते हैं कि आप तो सहाबा को कुछ कहते ही नहीं हैं, आप तो सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के बारे में कोई बात करते ही नहीं। आपने अपने लेक्चर में कहा कि आले उमैया ने जो कुछ भी हसन व हुसैन के साथ किया उससे हमारे दिल ज़ख्मी हैं लेकिन हम खामोशी इख्तियार करते हैं, यही सुकूत है। ख़ानदान नबूवत के साथ खड़े हैं हम, बजाय उनकी बुराइयाँ बयान करें उतनी देर हम अहले बैत के फ़ज़ाइल क्यों ना बयान करें? आले उमैया ने जो कुछ उनके साथ किया हमारे दिल भी ज़ख्मी है लेकिन हम खामोशी इख्तियार करते हैं, ये सुकूत है। ख़ानदान नबूवत के साथ खड़े हैं हम, बजाय उनकी बुराइयाँ बयान करें उतनी देर हम अहले बैत के फ़ज़ाइल क्यों ना बयान करें? आप कहते हैं कि जो मुखालिफिन थे हसन व हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के या अहले बैत के, तो हम उनके हवाले से खामोशी इख्तियार करते हैं, हम तो उतनी देर जितनी देर उनके ख़िलाफ़ बोलना होना तो हम हसन व हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा या अहले बैत के फ़ज़ाइल बयान कर देते हैं। तो मिर्ज़ा साहब ये तो आपकी बात उसी तरह है जिस तरह वो गांव की औरतें हैं लड़ाकी औरतें होती हैं, सारा दिन लड़ती रहती हैं एक दूसरे को गाली गलोच और बुरा भला कह कर, जब थक जाती है ना शाम को थक हार कर कहती हैं मेरा तो सब्र ही है। बिल्कुल आपकी वही सूरत हाल है कि आप बोल बोल कर, आपने सहाबा किराम को माफ़ नहीं किया, उनके बारे में इतनी इतनी गलत बातें आपने की, उम्मत नाल कम पाया इन्होंने, ये कहा ना आपने कहा कि ये तो बदनीयत लोग थे नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, और तो सहाबा को आपने माफ़ नहीं किया, बाद वालों को आपने क्या करना था? और अब आप कह रहे हैं कि हम उनको उनकी बुराइयां बयान करने की बजाय हम तो उतनी देर अहले बैत के फ़ज़ाइल बयान करेंगे, तो बिल्कुल वही मिसाल होगी ना, आप थक हार कर जब सारी बुराइयाँ कर लेते हैं तो बाद में कहते हैं हम बुराइयाँ करते ही नहीं, जब आप करते हैं तो खुल के कहें हम करते हैं। आप तो सहाबा किराम को माफ़ नहीं करते, सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला को आपने माफ़ नहीं किया जिनको खुद आपने खलीफा राशिद माना है, उनकी खिलाफत पर आपने तान कर दिया, बाकी सहाबा जो है वो आपसे कहाँ महफूज होने थे? तो अल्लाह तबारक व ताला आपको हिदायत दे, सारा कुछ करके सारी बातें करके आप फिर भी ये बात कह देते हैं कि जी हम तो कुछ करते ही नहीं। यही हाल वो इसहाक़ जालवी साहब का था, वो भी सारी बातें करके सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के ख़िलाफ़ इतनी ज़्यादा तोहीन आमेज़ बातें उन्होंने की,
इतने गुस्से से कि आप सुने तो हैरान रह जाएं कि ये बंदा मुसलमान था, सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के बारे में ऐसी बातें कर रहा है, और ये मतलब अहले सुन्नत होने का दावा करता था, ये अपने आप को कहता था कि मैं राफ़िज़ी नहीं हूँ। तो ऐसा शख्स सारी बातें करने के बावजूद बाद में कहता जी हम तो किसी के बारे में बुरा भला नहीं कहते जी, हम हमारे पास क्या है, हमारे पास कोई इख्तियार नहीं किसी को बुरा भला कहने का, हम तो कहते हैं जी बस अहले बैत के फजाइल बयान करें जी, हम तो बस खिलाफत के लिए ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। बिल्कुल वही हाल आपका है, सारा कुछ करने के बाद आप कहते हैं मैंने कुछ किया ही नहीं, हमने तो कभी बुराई बयान ही नहीं की, हम बुराई बयान करने के बजाय ये कर दें हम वो कर दें। तो ये आपकी हम क्या कहें, दोगली पॉलिसी कहें इसको हम, या कोई और नाम दें। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर तान करने का या उनकी तोहीन या तनकीस करने का कोई मौका आपने हाथ से नहीं जाने दिया मिर्ज़ा साहब। जो बात उनके हक में जा रही थी, जो उनकी फजीलत बन रही थी, उसको भी गहना कर उनके ख़िलाफ़ पेश करने की कोशिश की। उसकी मिसाल एक सही बुखारी की हदीस है कि सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से किसी ने कहा कि मुआविया रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने एक वितर पढ़ा है, तो उन्होंने कहा कि दा छोड़ दें उन्हें, कर साहिबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे हैं, आपके सहाबी हैं, उन्हें पता है वो क्या कर रहे हैं। और दूसरी रवायात में है कि असाबा उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त किया है, असाबा उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त किया है। ये सारी बातें मौजूद हैं रिवायात में, इसके बावजूद एक ज़ईफ़ रिवायत पेश करके सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की किरदार कुशी करने की कोशिश की आपने। वो इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत ज़िक्र की है, हालांकि वो ज़ईफ़ रिवायत है और उसका ज़ौफ़ हम खुद वाज़े नहीं करेंगे, वो हम आपके नज़दीक जो हक को आलम दीन है शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह, हम उन्हीं का क्लिप चला देंगे। उनके बकौल ये तोहीन है सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। असल में वो जो रिवायत है इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह ने जो नकल की है उसमें अल्फाज ये हैं कि अस्तग़फिरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह, सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने गदा कहा नऊज़ुबिल्लाह। इस पर हमारा एक क्लिप भी यूट्यूब पर कई सालों से मौजूद है कि क्या सैयदना इब्ने अब्बास ने सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गदा कहा नऊज़ुबिल्लाह। तो ये हमारा क्लिप मौजूद है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहाँ देख सकते हैं, वहाँ तफसीली बहस की गई, यहाँ हम उस पर तफसीली बात नहीं करेंगे। सिर्फ ये बार बार चूँकि मिर्ज़ा साहब पेश करते हैं तो चलते चलते हम ये जिक्र कर देते हैं कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से जो मनसूब ये रिवायत है मिर्ज़ा साहब ने झूठ बोला, यहाँ कहते हैं कि इमाम तहावी ने उसको सही कहा, लेकिन इसी हदीस को इमाम तहावी भी लेके हैं शरह मानीउल आसार के अंदर, और वहां पे बड़े खतरनाक अल्फाज मौजूद हैं इमाम तहावी के, और इमाम तहावी ने उस हदीस को सही भी कह दिया। मिर्ज़ा साहब आपके पास मोहलत है ता क़यामत, ता वफात, या अल्लाह तबारक व तआला जब तक आपको हिदायत नहीं देता, आप इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ से इस रिवायत पर सेहत का हुक्म दिखा दें कि उन्होंने कहा हो कि ये रिवायत सही है, ये आपने बिल्कुल झूठ बोला है, अल्लाह तबारक व तआला आपको रुजू की तौफीक अता फरमाए, आप इससे रुजू कर लें इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको बिल्कुल सही नहीं कहा है। कोई ऐसा लफ्ज़ इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह ने नहीं बोला जिससे ये साबित होता हो कि ये रिवायत सही है। दूसरी बात यह है कि ये रिवायत सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायात के बिल्कुल बरखिलाफ़। सही बुखारी और सही मुस्लिम में अल्फाज क्या हैं, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं लिहाजा उनको छोड़ दो, वो गलत नहीं कर रहे। दूसरी रिवायत में असाबा, असाबा वो तो दुरुस्त कर रहे हैं, ये फतवा है सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बुखारी मुस्लिम में, उसके खिलाफ वो एक ज़ईफ़ और शाद रिवायत जिसकी तफसील हमने उस क्लिप में बयान कर दी है, उसके मुताबिक माज़ल्ला सैयदना इब्ने अब्बास की तरफ ये झूठ मंसूब किया गया कि उन्होंने गदा कहा उन्हें, तो उस रिवायत को आपने ले लिया। और शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये रिवायत जो बंदा बयान करता है ना वो तोहीन करता है सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। अब आप ख़ुद ही फैसला कर लें कि हक गोई सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में ये शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह ने की थी वो आपके नज़दीक हक गो आलम दीन है, और उनकी हक गोई ये है कि आप तोहीन मुआविया के मुर्तकिब हैं। हम वो क्लिप चला देते हैं, तमाम लोग जो है ना, वो ऑडियो क्लिप है, वो ऑडियो क्लिप आप सुन लें और ख़ुद गौर कर लें कि ये मिर्ज़ा साहब कितनी बड़ी खबासत में मुबतला हो चुके हैं, सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दुश्मनी में इस कदर घटिया हरकतें कर रहे हैं
कि जो शेख ज़ुबैर अलज़ई रहमतुल्लाह अलैह अपनी ज़िंदगी में उनको घटिया हरकत कह के और तोहीन कह के रद्द कर चुके हैं। तहावी जिनका जिक्र आपने किया है, उन्होंने तो एक बड़ी खौफनाक बात लिखी है शरा मानियुल आसार में। मसला यह है कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला एक वितर पढ़ते थे, देवबंदी बरेली और हनफी कहते हैं एक वितर नहीं पढ़ना चाहिए। तहावी का भी यही ख्याल है कि एक नहीं पढ़ना चाहिए, गालबन ये पता नहीं ख्याल है कि नहीं, वल्लाह आलम। बहरहाल तहावी ने यह बात लिखी है कि अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया कि इस गधे ने कहाँ से ये बात ली, माज़ल्लाह माज़ मिन ऐन अतरख़ज़ल हिमार। हालांकि ये कौल ना अब्दुल्ला बिन अब्बास से साबित है और उसको यानी उनसे साबित नहीं है, और इसको बतौर दलील बना के पेश करना और सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु पर फतवा लगा देना, ये बहुत बड़ी गुस्ताखी है। इस गुस्ताखी से हम अल्लाह की पनाह चाहते हैं। तहावी हो या कोई हो, इस किस्म की बातें बिल्कुल नहीं लिखनी चाहिए थी। तो ये लोग अगर मर्जी के मुताबिक हो तो फिर तो तावी छोड़ के ताबी की साबी छोड़कर ताबी की बात को भी तब ताबी की बात को भी पेश करते हैं। ये हमारी कुछ आज की गुजारिशात हैं। अल्लाह तबारक व ताला मिर्ज़ा साहब को भी, मिर्ज़ा साहब के मानने वालों को भी और दीगर मुसलमानों को भी हिदायत नसीब फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला जो लोग मुगालतात में और इश्कालात में मुबतला हैं, मज़ीद अल्लाह तबारक व ताला उनको हिदायत नसीब फरमाए, और जो अल्हम्दुलिल्लाह इन मुगालतों से और इश्कालात से निकल चुके हैं, अल्लाह तबारक व ताला उनको इस्तिकामत नसीब फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला हमारा ये अमल खालिस अपनी रज़ा के लिए कबूल फरमा ले, हमें दुनिया में भी इसका फ़ायदा हो, आखरत में भी अल्लाह तबारक व ताला इसकी वजह से हमारे गुनाहों को माफ़ करके हमें जन्नत का वारिस बना दे। इस दुनिया में जब तक हम जिंदा हैं, अल्लाह तबारक व ताला सहाबा कराम और अहले बैत की मोहब्बत हमारे दिलों में कायम व दायम रखे। हमारी मौत इसी हालत में हो, अल्लाह तबारक व ताला हमारा हशर भी सहाबा कराम और अहले बैत के साथ करे, और जन्नत में भी अल्लाह तबारक व ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके प्यारे सहाबा और प्यारे अहले बैत के साथ हमारा इंजाम कर दे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।